नमस्कार, मेरा नाम राजीव कुमार बजाज जेन आर के बी और आप मुझे देख रहे हैं कहाँ पर, नेशन नाउ पर एडवोकेट प्रदीप नंबियार जी के साथ। प्रदीप जी नमस्कार। नमस्कार सर। नमस्कार आप सब लोगों को। जय हिंद, जय महाराष्ट्र, जय भवानी, जय शिवाजी, वंदे मातरम, वंदे मातरम, जय सिया राम, हर हर महादेव, हर हर महादेव। अस्सलाम वालेकुम, रमजान का महीना चल रहा है। सत श्री अकाल, गुड इवनिंग, शलोम, निहाओ, कुनिचिवा, हमारी आंखों जांबो। If you would like me to say hello in any other languages, Pradeep ji, also please do send it in your comments. Please do send your suggestions in your comments. Vanakkam. I'm so sorry. I'm really sorry. Vanakkam. Kemcho. All right. From in my ear, Kemcho. Engineering. Right. Yes. Kemcho. Thank you so much. All right. If you don't say Kemcho, you might land up in jail. So Kemcho. All right. I said Kemcho. I said I'm sorry. Right. You were complaining about Pandya. I mean, you were talking about Pandya and. Hardik Pandya. Oh God, he's destroyed Mumbai Indians. I don't know why he's doing that. God only knows. But that's been the Mumbai Indians record. Even last time, if you remember, in the last season, they've lost the first four matches and then came back and won the trophy. And now, of course, I don't know why they are doing what they are doing to our friend Mr. Rohit Sharma. Sir, Rohit Sharma has just won a test series against England. And what impeccable record, sir. Kya record hai unka? Against the best of attacks, he has led its Indians to victory many times. And you, आप नीता अंबानी ने एक जोकर को बना दिया कैप्टन, मगर एक करोड़ और खर्चा करके उसको मैनेजमेंट टेक्निक सिखा दिया होता, मैनेजमेंट कॉलेज के प्रोफेसर्स को साथ में बिठा के हाउ टू बिहेव इन अ टीम और कैसे आपको दिस इज थिंग दैट दे कैन डू। और मे बी दी होल स्ट्रेटजी इज टू मेक मुंबई इंडियंस द टॉकिंग पॉइंट इन विच अवर वे। आई मीन लेट हार्दिक पांड्या बिहेव इन द मोस्ट इनसेन मैनर पॉसिबल and then after four or five matches replace him as captain, because then by then there is nothing he can do, he's part of the team, he can't leave right in the middle of the season. Maybe that's a strategy with the Ambanis. You never know right now. We are knowing what we see, sir, is the Ambanis are totally bankrupt of ideas when they come to this kind of strategies. Yes, how can you appoint somebody who has no leadership skills as a leader? The only thing that goes in his favor is that he won in his first season as captain of the Gujarat Titans, the IPL, he won it last year. But then look at the team he had with him. It was a fantastic team, probably the best team in the entire IPL. They spent so much of money. They had just about everybody. They had Rashid Khan, they had Mohammad Shami, they had just about everybody in that team. So which is why he was able to win. Now in Mumbai Indians also, he's got great players, but it's interesting. And the other thing which is very interesting for me in cricket is one of my favorite cricketers, Mohammad Amir, has come back. By the way, also one of Virat Kohli's favorite cricketers, Mohammad Amir of Pakistan, the pace bowler, the poor chap who had been banned for spot fixing in overs has been finally forgiven, and the Pakistani cricket board has decided to take him back in the Pakistani cricket team, which I think is good. I think he's still got a couple of years left in him. I like cricket, so I follow cricket everywhere. So whether it's the Pakistani team, Indian team, any team. And by the way, somebody in the Pakistani cricket board has to take responsibility, has to be held responsible and crucified. Do remember the word crucified. Today is Good Friday. For destroying the career of Shaheen Shah Afridi. Shaheen Shah Afridi has not recovered from that PCL, and was it an ACL or a PCL, I'm not sure, anterior cruciate ligament tear that he had in his main bowling leg, and they brought him back too early, as a result of which the man has lost his pace completely. He's been destroyed. So, but then that's true for Pakistan. Now do remember, I've been saying this now for a long, long time. Bade saalon se main ek baat kar raha hoon. Bahut saalon se. पाकिस्तान की जो जियोग्राफिकल सिचुएशन है, जो भूगोलिक स्थिति है पाकिस्तान की, पाकिस्तान प्रदीप जी कुड हैव बिकम द स्विट्जरलैंड ऑफ साउथ एशिया। उनकी अगर जियोग्राफिकल लोकेशन आप देखिए, ऑन द वन साइड यू गॉट अफगानिस्तान, यू गॉट ईरान, यू गॉट उज़्बेकिस्तान, यू गॉट किर्गिस्तान, एंड ऑन द अदर साइड यू गॉट इंडिया, यू हैव द सी, यू आर अ कनेक्टर टू बोथ ईरान एंड टू द अरब कंट्रीज। दे कुड हैव बिकम स्विट्जरलैंड. They could have become bankers to the entire world who wanted to do business here. But the Pakistanis decided they wanted to be Somalia. Now what do? Terroristan. That's it. Ab Pakistaniyon ne ye dekha, bhaiya hum to Somalia banenge. Ab kya kar sakte hain uske bare mein? Acha ji, theek hai. Jairam ji ki
अब हमारी बदकिस्मती ये है प्रदीप जी कि हम पड़ोसियों को तो नहीं बदल सकते ना, अब कहाँ से बदलें, अब हमारे पड़ोस में. सो आई थिंक व्हाट मिस्टर मोदी इज डूइंग विद पाकिस्तान इज एब्सोल्युटली राइट. इग्नोर देम कम्प्लीटली, दे ट्राई एंड अटैक यू, यू किल देम, डिस्ट्रॉय देम, दैट्स इट. और अभी ये बोल रहे थे ना आकर के, हमारे कई प्रेस के लोग बड़े उछल रहे थे कि भाई पाकिस्तान के साथ दोबारा ट्रेड शुरू हो जाएगा. मेरी सलाह ये है, प्लीज़ मत शुरू करिए, लेट देम सफर. हिंदुस्तानी गुड्स जो हैं, बाय द वे यू नो व्हाट इज हैपनिंग राइट नाउ, भारत का चावल, भारत की दाल, भारत का प्याज, भारत की गाजर, भारत का खीरा, यहाँ तक के भारत के टिंडे दुबई जाते हैं, दुबई में मेड इन दुबई का ठप्पा लगता है और फिर पाकिस्तान में बिकते हैं 1.5 गुना ज़्यादा कीमत पे, और अब 2.5 गुना ज़्यादा कीमत पे. देने दीजिए 2.5 गुना 3 गुना ज़्यादा कीमत देने दीजिए पाकिस्तान को. जो मोदी जी कर रहे हैं, आई एग्री विद हिम एंटायरली. भैया प्रदीप जी कुछ कहना चाहेंगे? It's as you said, क्या बात करें, I was only concerned about the way आज पाकिस्तान का एक ही चीज देख रहा है, शोएब अख्तर throwing balls at Tendulkar. And the ICC could never detect. We in a bare side we can see that he's throwing the ball at Tendulkar, at all the top players of Indian team, batsmen, there is Sehwag. जी. And the ICC never saw that. But you know what I'm impressed by? If you come back to politics over here, अगर राजनीति की बात करें, एक बड़ी impressive चीज हुई है साहब. मायावती जी ने तय किया है कि वो किसी के साथ नहीं जाएंगी. Yes. You know the reason why? It is not that she wants to harm the India Alliance. कि India Alliance को कुछ नुकसान पहुंचाना है. प्रदीप जी सबसे बड़ी बात यह है कि it is hanging on to a status of a national party. इसकी वजह से आज की तारीख में मायावती जी को, मायावती जी का जो बहुजन समाज पार्टी है, मुझे ऐसा लगता है, प्रशांत इंगले साहब से हम ये बात पूछेंगे, उनको जितना वोट परसेंटेज उनका बढ़ता है पूरे हिंदुस्तान में, उनके लिए ज्यादा अच्छा है. Exactly. मुझको ऐसा लगता है. एट द मोमेंट विद अस मिस्टर प्रशांत इंगले ऑफ द बहुजन समाज पार्टी. प्रशांत इंगले साहब नमस्कार. नमस्कार. जय भीम सर. जय भीम. नमस्कार. नमस्कार सर. नमस्कार. जय भीम. इंगले साहब ये बताएं, बहुजन समाज पार्टी अकेले लड़ रही है और मुझे लगता है कि आपकी आपकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रहेगी. और क्यों अच्छी रहेगी? वो इसलिए अच्छी रहेगी कि अब लोग तंग आ चुके हैं, लोगों के वादों से तंग आ चुके हैं, मुझे ऐसा लग रहा है. मुझको ऐसा लगता है कि स्पेशली जो पिछड़ा वर्ग है, उनको दिख रहा है कि अगर कोई हमारे लिए कुछ कर सकता है तो बहन मायावती जी कर सकती है. आपका इसके बारे में क्या कहना है प्रशांत इंगले साहब, आप बताएं प्लीज. जी यकीनन सर, जैसे आपने कहा कि पिछड़ा वर्ग, बहुजन समाज जो है, पूरा पिछड़ा ही नहीं तो पूरा बहुजन समाज ये सोचता और समझता है कि आज की जो मौजूदा हालात है, इस हालात में अगर देश के लिए कोई सबसे बेहतरीन काम कर सकता है तो उस नेता का नाम आदरणीय परम आदरणीय बहन कुमारी मायावती जी है. जैसे कि आप जानते हो कि उत्तर प्रदेश में बहन जी के शासन काल में जितना भी उन्होंने काम किया है, फिर वो लॉ एंड ऑर्डर के लिए हो या फिर शिक्षा के क्षेत्र में हो या फिर स्वास्थ्य के क्षेत्र में हो, एनी फील्ड शी हैज वर्क्ड अ लॉट. और वो पूरे तह दिल से एक ग्रास रूट लेवल के लोगों तक बहन जी ने काम करके दिखाया है. तो देश के अंदर में मैं ये भी कह सकता हूं कि देश की मजबूरी है और बहन मायावती जी जरूरी है. और मुझे ऐसा लगता है कि कभी ना कभी एक दिन वो जरूर आएगा कि बहन जी जो है, ये हम बहुत पहले से कह रहे हैं. इनफैक्ट व्हेन आई इंटरव्यूड कांचीराम जी लॉन्ग टाइम अगो, सबसे पहले उनका इंटरव्यू किया था मैंने 1986 में, उसके बाद 1989 में, उसके बाद 1999-2000 में यहाँ मुंबई में आए हुए थे तब. लेकिन उनकी तबीयत बड़ी खराब थी उस वक्त, मुझे याद है, ही वॉज नॉट फीलिंग वेल, आई स्टिल रिमेंबर. लेकिन उनका ये कहना था कि आखिर में जो पार्टी अभी मैंने बनाई है, जो पार्टी बनाई गई प्रदीप जी, yes, 14 अप्रैल 1984 को करेक्ट जन्म हुआ बहुजन समाज पार्टी का. और 14 अप्रैल को आपके 40 साल हो जाएंगे साहब, 40 साल की पार्टी हो जाएगी आपकी, यू विल बी 40 इयर्स ओल्ड. मुझको ऐसा लगता है इनफैक्ट अगर 2019 में बहन मायावती जी को, जो अलायंस बनी थी, अगर वो अनाउंस कर देते कि बहन मायावती जी भारत की अगली प्रधानमंत्री होती, तो हो सकता है कि मोदी साहब को इतनी ज्यादा सीटें ना मिलती. मुझको ऐसा लगता है. इंगले साहब आप बताएं. मैं आपकी बातों से सहमत हूं राजीव सर, क्योंकि 2019 में भी और 2019 के बाद में आज भी ये जो हम चुनाव देखने जा रहे हैं जी, अगर ये चीजें जो आप कह रहे हो
ये अगर ऐसा कुछ डिक्लेयर हो जाता तो पूरा देश जो है, देश में जो लोग समानता और मानववाद विचारधारा को मानते हैं, जो यहाँ का गरीब तबका है, जो अपर कास्ट में का गरीब है, मिडिल क्लास है, सारे लोग ये चीज से सहमत होते हैं। पर ये जी चीज दुर्भाग्य इस देश का कि ये चीज बोली नहीं गई, जो आप बता रहे हो कि 19 में डिक्लेयर होना चाहिए था, ये ना 19 में डिक्लेयर हुआ और ना अभी 24 के लेकिन अभी तो कगार पे हम बात लोग चल रही थी खड़े हैं। ना इंग्लिश साहब, अभी तो बात चल रही थी कि यहाँ ये इनफैक्ट यहीं पर इसी शो में हम लोगों ने अनाउंस किया था कि शायद 7 अप्रैल को या 9 अप्रैल को ये डिक्लेयर होने वाला है कि सोनिया जी और मायावती जी की बातचीत हो गई है और बहुत ही जल्द मायावती को प्रधानमंत्री पद का चेहरा जो है वो इंडिया अलायंस अनाउंस करेगी। ये बातें हुई, फिर उसके बाद क्या हुआ कि आगे बात नहीं, मतलब ये सिर्फ महज एक रूमर था या असल में बातचीत नहीं हुई, क्या इस पर रोशनी डालेंगे सर कुछ प्लीज? एब्सोल्युटली सर, दिस वॉज अ रूमर बिकॉज ऑफ द न्यूज चैनल्स एज वेल एज द सोशल मीडिया कंसर्न। तो ये एक प्रकार का रूमर ही था जो चर्चाएं और अटकलें लगाई जा रही थी। और 7 या 8 तारीख जो भी है, तो बहन जी ने उस दिन, जब बहन जी को पता चला कि पूरे देश में ऐसी रूमर हो रही है, तो उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस लेके सारी बातें देश के सामने रखी थी कि हम लोग अकेले चलने वाले हैं, मैं अकेले लड़ने वाली हूँ, और थर्ड नेशनल पार्टी देश की है। तो बहन जी ने वो बता दिया था उसी समय कि ये अफवाह है, हवाई बातें हैं और इस पे आप विश्वास ना करें करके। आज की तारीख में सर सिर्फ 4 नेशनल पार्टी बची हैं पूरे हिंदुस्तान में, 4 तो हैं बस, एक आप हो गए, एक बीजेपी, एक है कांग्रेस और चौथी है आम आदमी पार्टी, बस ये 4 हैं। और यहाँ पर बहन जी का भी बड़ा क्लियर है पॉइंट ऑफ व्यू अरविंद केजरीवाल जी को लेकर के, इनफैक्ट शी वॉज वन अमंग द फर्स्ट पीपल टू सपोर्ट केजरीवाल। शी सेड ये क्या कर रहे हैं भैया, एक सिटिंग चीफ मिनिस्टर को आप जेल भेज रहे हैं, ये क्या मतलब हुआ, अजीबो गरीब मसला है ये, आप इसको कैसे देखते हैं सर? ये केजरीवाल जी को मतलब ये पहले भी कर सकते थे ना अरेस्ट, मेरा ये कहना है कि 6 महीने पहले भी कर सकते थे और चुनाव के बाद भी कर सकते थे, अभी मतलब क्या क्या ये आपदा आ गई कि अभी उठा करके जेल में डालना पड़ गया इनको सर? इंग्लिश साहब सर, हिंदी हिंदी में वो कहावत है कि यहाँ पर खाई और वहां पे कुआ। तो मतलब आप एक तो यहाँ पे चले आओ, अगर नहीं आते हो तो फिर आप जेल चले जाओ, इस प्रकार की चीजें चल रही है। तो वो केजरीवाल साहब को भी उसी तहत जेल के अंदर में अभी जाना पड़ा। और लेकिन जहां तक की बहन जी की बात है, बहन जी ने हर संवैधानिक पद पे अगर कोई भी बैठा हो तो उसको जी हमेशा, मतलब उनके प्रति भी, संविधान को मानने वाले लोग हैं हम, तो संविधान के प्रति जो भी है उस पोजीशन पे बैठे थे, तो उनके बारे में भी उन्होंने उस दिन बात कही थी। तो यहाँ पे ऐसे ही हो रहा है देश के अंदर में कि आप अगर इनके खिलाफ बोल देते हो तो फिर आप देशद्रोही हो। आप हमारे महाराष्ट्र में भी देख लो, हालत ऐसी चल रही है, ऐसे लगता है कि बहुत हाई स्पीड मोटर की यहाँ पे वाटर मशीन, क्या वॉशिंग मशीन बिठाई गई है एक प्रकार की, जी यानी यहाँ से आयात किया जाता है, फिर वहां पे धुलवा कर फिर उसको साफ किया जाता है। यहाँ पे करप्शन के बहुत बड़े बड़े चार्जेस लगे रहते हैं और दूसरे दिन पता चलता है कि वो चार्जेस निकल गए। अभी रिसेंटली जो महाराष्ट्र में एनसीपी के लीडर है, जो अजित पवार गुट के हैं, प्रफुल्ल पटेल साहब, उनके बारे में भी सुनाई दिया, 840 करोड़ रुपए का कुछ एयरक्राफ्ट लीजिंग का ये हुआ था, लीज पे देने का मामला। तो फिर अभी स्क्वैश हो गया, वो कल स्क्वैश कर परसों दिया की तारीख सीबीआई ने, क्या स्क्वैश कर दिया वॉश कर इंग्लिश दिया साहब, इट इज कॉस्ट, सीबीआई कॉस्ट द केस। तो कांग्रेस पूछ रहे थे या तो एफआईआर गलत था, रॉन्ग सीबीआई फाइल, रॉन्ग एफआईआर, और मोदी जी के क्लीनिंग यस मशीन। यू नो इंग्लिश साहब, वन मोस्ट इंपोर्टेंट थिंग है, महाराष्ट्र में, विदर्भ में आप इन्फ्लुएंस करते हैं इलेक्शन के, जब भी आपका परफॉर्मेंस इंडिपेंडेंटली अच्छा होता है, बीजेपी स्वीप ऑल द सीट्स, आई थिंक 11 सीट है विदर्भ में और पूरे 11 में बीजेपी का सफाई में क्लीन विक्ट्री हो जाता है। तो ये भारी आपका एक प्रेजेंस है विदर्भ और ऐसे क्षेत्र में, दिस इज एंड इफ यू आर स्टैंडिंग इंडिपेंडेंटली द वे इट सीम्स टू, तो आई थिंक बीजेपी इज गोइंग टू गेट द मैक्सिमम बेनिफिट। और उनका जो टारगेट है महाराष्ट्र का 45, वो शायद अचीव हो जाएगा, आप लोग सेपरेट खड़े हो गए थे, हाउ डू यू सी दैट प्रशांत इंग्ले जी? सर सी, आई विल टेल यू वन थिंग, डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर, मान्यवर कांशीराम जी हैज ऑलवेज सेड दैट हिज बिगेस्ट मेंटर इज डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर। एंड वही बाबा साहब ने एनिहिलेशन ऑफ कास्ट में भी कहा था कि मनुवाद को जड़ से मिटाना है,
तो उसके बाद में आप देखिए एक क्रोनोलॉजी तैयार होती है कि जैसे बाबा साहब ने कहा था कि कांग्रेस ये जलता हुआ घर है और उसमें आप भूल से भी मत जाना। और रही बात विदर्भ की, तो विदर्भ में जितने भी 11 लोकसभा पे जो हम कंटेस्ट करते हैं, तो हम हमारे एक नेशनल पार्टी होने के कारण हमारे जो काम हमने वहां पे किया है उस बलबूते पे हम कंटेस्ट करते हैं, ना को किसी को जिताने के लिए ना किसी को हराने के लिए। हमारा देश का, वी आर अ थर्ड नेशनल पार्टी एंड वी आर हैविंग आवर ओन टर्म्स एंड कंडीशन। सो दिस इज अगेन अनदर काइंड ऑफ रूमर, और फिर दे जस्ट वांटेड टू, इफ देर इज नो पॉइंट टू क्रिटिसाइज अस, देन सर्टेन टाइम वी फेस दिस पॉइंट कि आप खड़े होते तो फिर इनको फायदा होता है और उनको नुकसान होता है। तो हम तो हमारे काम कर रहे हैं। फैक्ट यू नो बिकॉज आप लोग खड़े रहेंगे तो गडकरी जी बहुत खुश है, मुंगेडी वाल बहुत खुश है, आगे जितने बीजेपी सब खुश है कि अभी हम लोग जीत पाएंगे, 14 पूरे 11 के 11 सीट हमारे निकल जाएंगे। बिकॉज आप जो वोट लेते हैं इट्स अ ह्यूज परसेंटेज ऑफ वोट, और उतने ही वोट से बीजेपी का विक्ट्री होता है। कभी 1 लाख या 1.5 लाख या चाहे जितने भी वोट आप लेते हैं उसी वोट में बीजेपी कंफर्टेबली रूम्स होम। It is, but you, the point is you have a presence there, fantastic presence. So are you, do you think you might win a few this time out of 11? Is baar kuch jeetne ki kuch aasaar dikh rahe hain sir, 11 mein se? Definitely sir, I would like to answer this question that see sir, according to the constitution of India, each and every political party has a right to contest yes. the elections, of course. Democracy. Yeah. You agree with me that, yes. And according to that only we are contesting all the seats in country also as well in particular states also. So this time we are working very hard. We have cadreized, we have a cadre party, we have done all our cadres in the Vidarbha region also. We are working very hard on that terms, and definitely we are saying to win certain seats in Vidarbha region. Rather, will give a good fight in Vidarbha region also. And you know, 4%, you have got nationally 2019 general election statistics ke hisab se aapko 4% votes nationally 4% votes officially aapke paas as per 2019 general elections. And you know, UP, you are going to play a big pivotal role where UP is concerned. 13% vote in UP. Yes. एंड योगी आदित्यनाथ का सपना जो लोग जो बोलते कि अराउंड 100% बोलते हैं बट दे आर सेइंग मैक्सिमम, इफ योगी इज एबल टू स्कोर मैक्सिमम यूपी, मोदी बिकम्स द प्राइम मिनिस्टर विदाउट एनी प्रॉब्लम। तो क्या आपको लग रहा है कि मायावती जी इस एप्पल कार्ड को ओवरटर्न कर सकता है जो बीजेपी के सपने देख रहे हैं कि यूपी में हम लोग स्कोर करेंगे, महाराष्ट्र में स्कोर करेंगे, तो वी आर थ्रू? हाउ डू यू सी दैट? बिकॉज यू ऑलरेडी हैव 8 सीट्स इन द लोकसभा, so do you think that number is going to go up, sir? Definitely sir, we are going to grow up this number this time in Uttar Pradesh also. We have a lot of planning there regarding the upcoming elections, and our national leader Ben Kumari Mayawati ji, as well our national convener Akash ji Anand, he is a youth face, he is appealing a lot of youths today in the country. So we are going to score a good number in UP also. लेकिन यहाँ पर एक चीज बताएं सर, वो जो लड़का है, क्या नाम है उसका, रावण जिसको बोलते हैं, वो चंद्रशेखर आजाद करके, तो उसका कोई इम्पैक्ट है सर क्या दलित वोट्स वगैरह के? क्योंकि एक चीज तो है, मायावती जी का खुद का जो कोर वोटर है वो कहीं गया नहीं है, इट नेवर, दैट नेवर शिफ्ट्स इररिस्पेक्टिव ऑफ व्हाटएवर, दैट पर्टिकुलर वोट ऑलवेज रिमेन्स विद मायावती जी, इट जस्ट डज नॉट गो एनीवेयर एल्स। नाउ व्हेन मायावती बिकेम द चीफ मिनिस्टर ऑफ उत्तर प्रदेश, मुझे याद है शी बिकेम द फर्स्ट सीएम एक्चुअली इन अ लॉन्ग टाइम टू गेट अ मेजॉरिटी ऑन हर ओन, एंड बिकेम द फर्स्ट चीफ मिनिस्टर ऑफ उत्तर प्रदेश टू लास्ट फुल 5 ईयर टर्म। उसके पहले कोई भी चीफ मिनिस्टर की फुल 5 ईयर टर्म नहीं हुई, इनफैक्ट इवन गोविंद बल्लभ पंत साहब की जो हुई पूरी फुल 5 ईयर टर्म नहीं हुई। सो डू यू थिंक दोज डेज विल कम बैक सर? इंग्लिश सर, absolutely sir, absolutely. Now I'll tell you sir, once again I'll tell you that point ki here baba sahab said that congress ye jalta hua ghar hai, and secondly our first fight is with the congress, our fight is with the congress party, and manyavar kanshiram ji said ki there will be
दिस इंडियन पॉलिटिक्स विल गो थ्रू थ्री फेजेस. द फर्स्ट फेज विल बी कांग्रेस जी, एंड द सेकंड फेज, बीजेपी विल राइज अप जी. दिस फेज इज गोइंग ऑन नाउ, बीजेपी विल राइज अप. Second, I said, sir, second phase is BJP will rise up. The, yes. The situation which is going on in the country now. Right. And in third phase, there will be a direct fight between BJP and BSP in this country, sir. Ji. So you're saying Congress mukt Bharat, Modi ji ke sapne aap bhi dekh rahe ho, Kashiram ji. Because Prime Minister Modi ji bhi keh rahe ki Congress mukt Bharat. तो कांग्रेस आपके हिसाब से एज पर काशीराम जी स्ट्रेटजी एंड फ्यूचर यू नो फोरकास्ट कांग्रेस इज नॉट देयर एनीमोर इन द थर्ड फेज. इन द थर्ड फेज देयर इज नो कांग्रेस. तो मोदी जी के भी सपने वही है कि कांग्रेस मुक्त भारत. तो यू आर गोइंग टू हैव वन टू वन फाइट विद बीएसपी एंड बीजेपी. दैट्स व्हाट. यस सर, स्ट्रेट फाइट विल बी कंटेस्ट बिटवीन बीजेपी एंड बीएसपी. सर यहां पर एक चीज है इंग्लिश साहब, इंग्लिश साहब एक छोटी सी बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूं. चलो, I would love to see that, very frankly speaking, and I would be the happiest person in the world if that happens. If the Bahujan Samaj Party is actually able to challenge the BJP everywhere, that would be fantastic. Zabardast ho jayega. Lekin Master Kanchiram ji ne jab apna political career shuru kiya, rajnitik career unhone shuru kiya, to unhone DS4 banayi. Yaad hoga na aapko, sir? Ji ji. Ji, jo pehli party jo thi, wo DS4 thi, Dalit Shoshit Samaj Sangharsh Samiti. Dalit Shoshit समाज संघर्ष समिति जी, वो DS4 में तकरीबन सब जातियों के लोग, सब पिछड़ी जातियों के लोग थे, और यहाँ तक के काफी पासबंदा मुसलमान भी थे. अभी देखा गया है कि मायावती जी की जो अपील है वो ज्यादातर जाटव जो दलित हैं उनके बीच में केंद्रित होकर के रह गई है. क्या आपका वोटिंग यूनिवर्स जो है, जहां से आपको वोट पड़ते हैं, क्या वो वापस बढ़ा है? क्या आहिर जो आहिर हो गए, अपने गुजर हो गए, केवट हो गए, कुर्मी हो गए, इन सब लोगों के बीच में क्या मायावती जी की अपील गई है या नहीं, ये बताएं सर. डेफिनेटली आप एक बात जानते हो कि पार्टी का जो बेस वोट है, जिसकी बात अभी आपने की थी, बैठा हुआ और बाकी का जो दलित बेस है, वो बेस तो कहीं जाता नहीं है. और बाकी का जो जिन जिन अदर कास्ट को अपील करनी होती है, आप टिकट बंटवारों में भी देख सकते हो 2019 के और अभी के भी, इसमें आप देख लो कि सर्व समाज को स्थान दिया जाता है बहन जी के पार्टी के अंदर में टिकट डिस्ट्रीब्यूशन के भी टाइम. तो बाकी सारी कास्ट जो आप बता रहे हो उसको भी ये अपील होता है सर, हो रहा है अपीलिंग जी. क्योंकि पिछली मरतबा क्या हुआ था, जब आप आपने सरकार बनाई थी उत्तर प्रदेश में, तब बहुत सा ब्राह्मण और ठाकुर वोट आपकी तरफ शिफ्ट हुआ था. समाउ दिया था, यू आर एबल टू डू दैट. जो सो कॉल्ड अपर कास्ट वोट है वो भी बहन जी को मिला था. तो वो स्ट्रेटजी आज की तारीख में क्यों नहीं अपनाई जा रही? व्हाई आरंट यू वर्किंग ऑन दैट स्ट्रेटजी सर? The thing is that I'm extremely sorry about it, sir, because I cannot comment on this. I'm from the state Maharashtra, and there is a national politics. There are certain policies which have been decided by our high command, by our MNG. Yes. So what about Maharashtra itself? Because in Maharashtra also, your vote base has more or less remained the same. It has not grown as it was expected, very frankly speaking. Even in the 2009 elections, when Dr. Manmohan Singh came back, the BJP was able to do very well in Vidarbha only because the rest of the votes went straight to Mayawati ji. What I am trying to say is that vote base has not really grown exponentially as we expected it to. Why is that? Ji, boliye sir, please. देर इज अ रीजन बिहाइंड इट सर. वोट बेस न बढ़ने का कारण एक है कि जब जब बहुजन समाज पार्टी महाराष्ट्र के अंदर में, I'm talking about महाराष्ट्र नाउ, जी जी, महाराष्ट्र के अंदर में जब जब बढ़ने की कोशिश करती है, तो यहाँ की सिस्टम जो है, यहाँ की सिस्टम बहुजन समाज पार्टी के अगेंस्ट में कोई नई पार्टी लाके या कोई नया लीडर लाके खड़ा कर देते हैं. नया लीडर या नया सिस्टम? नया पार्टी, नया लीडर, और फिर उसके बाद में यहाँ का जो बहुजन समाज है, यहाँ के जो दलित है, यहाँ के जो पिछले हैं, इनको फिर वो लीडरशिप थोपी जाती है, उनके ऊपर फोर्स्ड की जाती है थ्रू
टीवी चैनल्स एंड मीडिया के माध्यम से एंड देन पीपल स्टार्टेड फॉलोइंग देम। तो और ये वही लोग होते हैं कि जो एक या दो मंत्रिमंडल मिलने से खुश होते हैं, एक आधी एमपी पद मिल गया तो खुश हो जाते हैं, एक आधा महामंडल मिल गया तो खुश हो जाते हैं, एक आधा इफ दे गॉट सम विधान परिषद और काउंसिल मेंबर पोजीशन दे विल बी हैप्पी। तो ऐसे लोगों को यहाँ पे फिर लीडर बन के फोकस किया जाता है इन ऑर्डर टू स्टॉप बहुजन समाज पार्टी। नो इंग्लिश सर, यू कैन महाराष्ट्र में आप कैसे देखते हो? बिकॉज एकनाथ शिंदे जी का कहना है कि ये गोर गरीबांचा सरकार है, कष्ट करूं सा सरकार है, गोर गरीब के लिए इस जनता ने इतने सारे स्कीम्स अनाउंस कर दी है। प्राइम मिनिस्टर मोदी ऑल्सो सेइंग 70-80 करोड़ लोगों को फ्री राशन देता हूं, हर घर शौचालय पहुंचाता हूं, हर घर में पानी पहुंचाता हूं, आयुष्मान योजना है, उज्ज्वला योजना है, पीएम किसान। तो यू नो यू हैव बीन वर्किंग एक्सटेंसिवली इन महाराष्ट्र, तो विदर्भ में आपका प्रेजेंस है, बट ये क्या ये गरीब कल्याण स्कीम सचमुच गरीबों के पहुंचे है कि नहीं, उनके लाइफ में कुछ चेंजेस आए कि नहीं, आपने कैसे देखा? यू हैव डन अ फैंटास्टिक स्टडी में महाराष्ट्र इज कंसर्न, क्या ये गरीब कल्याण स्कीम गरीबों के घर तक पहुंचा है? इंग्लिश साहब, सर आपने वो अजय देवगन साहब की एक मूवी आई थी दृश्यम करके, यस यस आपने देखी है सर? बिल्कुल बिल्कुल, 1-2 राजीव सर ने भी देखी होगी। जी जी जी। तो सर वो दृश्यम मूवी में पार्ट 1 और पार्ट 2 हो चुका है अभी, अभी ये जो आप जो बता रहे हो उसको मैं दृश्यम 3 बोलूंगा। मतलब उनको वो चीजें दिखानी है, वो दिखा रहे हैं अभी ये सब चीजें, देश को दृश्यम में डाल दिया है, देश को भी और हमारे स्टेट महाराष्ट्र में भी। और ये पॉलिसी जहां तक की आपकी जो ये इनकी योजनाएं हैं गरीबों तक कितनी पहुंची है, तो आज भी आप मुंबई और थाने से सटा हुआ इलाका आप शाहपुर वासिंद उस तरफ अगर चले जाओगे जहां पे ट्राइबल बेल्ट बहुत ज्यादा पैमाने पे है, तो आज भी उनको पानी की किल्लत, शिक्षा की किल्लत, खाना, शिक्षा खाना, के लिए उनको फूड फूड देयर इज नो फूड, और सबसे बड़ी बात खाने की किल्लत जी, शौचालय तो उसकी बात आता ही है। तो ये सारी चीजें अब तक नहीं पहुंची है सर, आप यू वंस गो टू दैट शाहपुर साइड यू विल कम टू नो सर, दैट इज स्टिल द टीबी बेल्ट, ट्यूबरक्लोसिस बेल्ट स्टिल, वो जगह जो है yes. वहां पे दवाइयां उपलब्ध हैं लेकिन डॉक्टर वो कहते हैं, वी हैव डन अ होल स्टोरी ऑन दिस, वी आर द ओनली चैनल बाय द वे टू डू इट, वो कहते हैं यार दवाइयां उपलब्ध है लेकिन दवाइयां तभी काम करेंगी क्योंकि टीबी में यू नीड अ रिच डाइट, यू नीड अ वेरी हाई प्रोटीन डाइट, कहते हैं इनको खाने को नहीं है, एंड एट सम प्लेसेस दे वर बॉइलिंग ग्रास, घास को उबाल करके खा रहे थे वहां पे सर। तो आई डोंट नो व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट। तो इससे एक नया सवाल जो पैदा होता है आपके सामने मैं रखता हूँ उसको, ये कहा जा रहा है कि अब भारत जो है वो विश्व गुरु बन गया है, तो सर हम विश्व गुरु बन गए? इंग्लिश सर किस चीज में विश्व गुरु बन गए सर? मैं आपसे पूछ रहा हूँ, मुझे मालूम नहीं है। यहाँ पे बेसिक जो एमिनिटीज होती है, बेसिक एमिनिटीज ही लोगों के लिए नहीं मिल रही है जी। जैसे कि अभी हमने बात की फूड क्लोथ एंड शेल्टर एंड एजुकेशन जी, ये सब चीजें दूर रही। जैसे मैंने आपसे अभी भी कहा था कि आपने वो बॉलीवुड मूवी देखी है, तो वो उसी उसी का एक ये थर्ड सीक्वल चल रहा है, जितनी भी योजना है, जितनी भी पॉलिसीज है, ये सारी पेपर वर्क भी दिखाई पड़ रही है, और उसके बाद में जो यहाँ का गरीब से गरीब तबका है उसके तक ये सारी चीजें पहुंच नहीं पा रही है। अभी भी मीडिया पे कुछ चीजें चलती है, न्यूज चलती है, तो आप देखते होंगे कि बच्चे अभी भी स्कूल के लिए शिक्षा प्राप्त करके करने के लिए उनको नदी क्रॉस रिवर क्रॉस करके जाना पड़ता है जी। इंग्लिश चलने के लिए महाराष्ट्र के आप कैसे देखते हो? एक तरफ महायुति है, महायुति है, और एक तरफ एमवीए है, एमवीए और प्रकाश अंबेडकर जी एक बहुत बड़ा फैक्टर था, कभी एमवीए के साथ रहता तो यू नो शरद पवार जी, प्रकाश अंबेडकर जी, उद्धव ठाकरे जी और सब लोग एक इफेक्टिव जबरदस्त एक कॉम्बिनेशन बन सकता था। आपका स्टडी क्या है कि प्रकाश अंबेडकर जी वहां से एमवीए से निकलने से बाहर क्या ये एप्पल आसान सा इलेक्शन होगा बीजेपी के लिए, बीजेपी प्लस महायुति के लिए? हाउ डू यू सी महाराष्ट्र इलेक्शंस? इंग्लिश जी, महाराष्ट्र की कंसर्न है तो शुरुआत में तो प्रकाश जी अम्बेडकर महाआघाड़ी के पास उनका कुछ चर्चा चल रही थी, फिर उसके बाद में प्रकाश जी अम्बेडकर, फिर उसके बाद में बोले पहले मैं शिवसेना के साथ ये कर रहा हूँ,
फिर उसके बाद में और चीज, फिर कांग्रेस के उन्होंने लेटर लिखा कि कुछ सीटें हमको चाहिए, फिर उनकी सिग्नेचर हमको चाहिए, ऐसे बहुत सी चीजें हुई। और पिछले 19 में भी ऐसे ही इश्यू हो गया था, प्रकाश जी अम्बेडकर साहब वहाँ गए थे 19 में भी, पर सर्टन कुछ डिमांड्स की गई थी और फिर वो सीटें नहीं मिल पाई, इसके लिए उन्होंने ब्रेकअप कर दिया था, बाहर निकल आए थे वो पिछले बार भी। और उनके साथ इस साल भी यही हुआ है कि उनको ज्यादा सीटों की मांग की थी और उनको सीटें मिल नहीं पाई। तो इस पर मैं सर ज्यादा बोलना नहीं चाहूंगा क्योंकि ही बिलोंग्स टू महापुरुषों की फैमिली से वो बिलोंग करते हैं बाबा साहब अम्बेडकर के, तो मैं ज्यादा नहीं बोलना चाहूंगा इसके ऊपर सर। लेकिन यहाँ पर एक चीज है सर, कुछ काफी साल हो गए, 15-20 साल हो गए इस बात को, काफी लोगों ने ये कोशिश करी थी कि किसी भी तरीके से जितने भी आरपीआई के जितने भी घटक दल हैं रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया के, वो साथ में आ जाएं और उनका नेतृत्व जो है वो बहन मायावती जी करें, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। व्हाई इज दैट सर? व्हाई डोंट दी ऑल दी दलित पार्टीज कम टुगेदर? व्हाई कांट दे यूनाइट सर? दे आर वर्किंग सर, यहाँ पे जो दलित पार्टीज है दे आर अटैच टू सम अदर पोलिटिकल पार्टीज, कोई सैफरन बेल्ट के साथ है तो कोई कांग्रेस के साथ है, कोई राष्ट्रवादी के साथ है। तो इसके वजह से मैंने जैसे आपको कहा कि जो भी छोटे मोटे पर्च होते हैं कि एक आदि मिनिस्ट्री या फिर कोई MLC या देन MP शिप, तो उनका बेनिफिट वहां से उनको वो मिल जाता है। तो फिर उसके बाद में एक बार अगर मुझे ये चीज मिल गई तो फिर मैं किसी और के साथ टाइप करने को तैयार नहीं होता। और दूसरी बात, बहुजन समाज पार्टी के साथ इनको बिल्कुल नहीं आने देती यहाँ की सिस्टम, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी इसका उल्टा चाहती है। बहुजन समाज पार्टी फॉर सोशल एंड इकोनॉमिक एमेंसिपेशन ऑफ द पुअर यहाँ पे फुल फ्लेज गवर्नमेंट बनाना चाहती है। और ये जो हमारे छोटे छोटे तबके हैं जो यहाँ के गुट है आरपीआई के, ये शायद से उस नजरिए से देखते नहीं है, या शायद वो दे डोंट बिलीव दैट कि वी फॉर्म द गवर्नमेंट। तो थ्रू योर चैनल आई वुड लाइक टू अपील देम कि डेफिनेटली वी कैन फॉर्म अ गवर्नमेंट इन महाराष्ट्र ऑल्सो, एज वी हैव प्रूव्ड इन उत्तर प्रदेश। फुले शाहू अम्बेडकर विचारधारा को लेकर उत्तर प्रदेश में अगर सरकारें बन सकती है तो महाराष्ट्र के अंदर में भी फुले शाहू अम्बेडकर विचारधारा के ऊपर फुल फ्लेज सरकार हम बना सकते हैं, या पॉलिटिकल क्लाउड भी हम यहाँ पे अच्छा ताकत से बना सकते हैं। मगर यहाँ पर फुले शाहू अम्बेडकर के जो पॉलिसीज है, जो वोट कंपाइल करके वोट को एकत्रित करने का जो काम है, वो शरद पवार साहब ने किया। हर मंच पे दे भुजबल साहब है, शरद पवार साहब है ना। हाउ डू यू थिंक नाउ यू हैव टू वर्क टुवर्ड्स ब्रेकिंग फ्रीइंग फुले शाहू अम्बेडकर फ्रॉम देयर क्लचेस टू रियली कम टू द कॉमन मैन। एक कॉमन मैन के पास आके आप जैसे व्यक्ति उसको लीड करके, यानी शाहू जो सही उत्तर अधिकारी अगर कोई है तो अंग्रेजी आप लोग है, you are the actually inheritor, but we find that this is with Sharad Pawar ji and all these kind of big Maratha leaders who swear by Shahu Phule Ambedkar. How are you going to take Shahu Phule Ambedkar from the clutches to see that rightfully comes back to you? English sir, can you hear us sir? Mr. English, can you please repeat? I'll change it. I'll just talk about, I'll come back to Modi guarantee. Modi guarantee कह रहे हैं कि जो गरीब से गरीब लोगों के लिए कोई जब नहीं है, मोदी जी है। he says, किसान को कोई गारंटी नहीं दे रहा था, मोदी जी आए, मोदी गारंटी हो गया, पीएम किसान के माध्यम से किसान को फायदा हो गया। ओबीसी समाज को कोई गारंटी नहीं दे रहा था, मोदी जी खड़ा हो गया, मोदी गारंटी, मुद्रा लोन योजनाओं के तरफ से ओबीसी समाज का भला हो गया, पूरे ओबीसी समाज। विश्वकर्मा समाज, उनको कोई गारंटी नहीं दे रहा था, मोदी जी आए, मोदी गारंटी है, विश्वकर्मा समाज को 13,000 करोड़ का फंडिंग और वो उनका एक शुरू हो गया। फिर जो ट्राइबल है, आदिवासी जनमन, मोदी जी के स्कीम है, उसके माध्यम से आदिवासियों को मेन स्ट्रीम में लिखे आए। Now, how do you see, is it Modi guarantee, English ji, really working the way he is talking about it? English sir. जहां तक कि गारंटी का सवाल है तो आई वुड लाइक टू टेक यू बैक टू इन द ईयर 2014,
when they have just launched their campaign, aur us samay pe they have promised us to give us 2 crores of employment, and then as well as 2 crores of employment ke baad mein unhone kaha tha ki kala dhan bhi leke aayenge desh ke andar mein, aur yahan se hum गरीबी भी ये कर देंगे और युवकों को भी अच्छा आगे बढ़ाने का काम करेंगे, तो काला धन किसी के अकाउंट में, तो और अकाउंट में 15-16 लाख रुपीस की कुछ बात उन्होंने की थी। तो अब 2014 में जो प्रॉमिस किए थे वो भी एक टाइप का गारंटी ही था। अभी 2022 चल रहा, 24 में हम आ गए हैं, तो 24 के अंदर में भी वी आर सीइंग जो सिनारियो 14 में था वही सिनारियो हम 24 में भी देख रहे हैं। और उस चीज को जबकि जिनके जो साथ में जो देश के दूसरे अपने होम मिनिस्टर जी है उन्होंने भी ये कहा था कि ये सब जुमला होता है, ये होता है, तो फिर ये सब जुमला होता है ऐसे कहने के बाद में अभी 24 में हम ये सोचते हैं कि वो वादे पूरे नहीं हुए, तो ये गारंटी को गारंटी कैसे समझे? लेकिन ट्रस्ट बिलीव नहीं कर सकते। इंग्लिश साहब आप ये बताएं चलते चलते कि दलित स्थिति जो है आज की तारीख में सिर्फ महाराष्ट्र की, क्योंकि आपने महाराष्ट्र की बात की है, आप खुद महाराष्ट्र से हैं, जो दलितों के खिलाफ अत्याचार देखे गए पिछले 10 साल में, 15 साल में, 20 साल में, क्या उनमें इजाफा हुआ है या वो कम हुए? हैव दलित बिकम एसिमिलेटेड इन मेन स्ट्रीम सोसाइटी और डज एक्सप्लॉयटेशन ऑफ दलित्स, परसिक्यूशन ऑफ दलित्स, is it still going on as before? English on. The exploitation of Dalits are still going on, और हर साल ये ग्राफ बढ़ते जा रहा है। अभी का भी जो SC के ऊपर के एट्रोसिटी, ST के ऊपर के एट्रोसिटी की जो केसेस है वो भी बड़े पैमाने पे बढ़ रहे हैं। 2021 का जो डेटा है उसके अंदर में सर 50,000 केसेस रजिस्टर्ड हुई थी, और अभी जो 23 में जो डेटा आया है उसके अंदर में 57,000 केसेस एट्रोसिटीज और अन्य अत्याचार के दलितों के ऊपर महाराष्ट्र में रेज हुए हैं। आंध्र प्रदेश के बाद में सेकंड स्टेट जो है अभी लार्जेस्ट, इसमें जिसमें एट्रोसिटीज, एक्सप्लॉयटेशन, रेप ये जो बड़ा है ये महाराष्ट्र के अंदर में हुआ है। तो जहां पे हम ये बहुत बड़ा पिक्चर, लार्जर पिक्चर दिखा रहे हैं, विश्वकर्मा योजना, ये योजना वो, तो जितनी भी योजनाएं और ये सब सारी चीजें लाई है, और अभी फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो आया है और एवरीथिंग, तो मेरा ये कहना है कि हम लोग सिर्फ ये एक लार्जर पिक्चर क्रिएट किया गया है, पर प्रैक्टिकली और ग्राउंड रियलिटीज जब जाकर देखेंगे तो हकीकत में चीजें पूरी डिफरेंट है सर। सर नांदेड़ के पास अगस्त सितंबर का महीना था, वहां पर एक दलित बच्चा जो था उसके दोस्त ने उसको शादी में बुलाया, अगस्त 23 की शायद घटना है, उसने उसको शादी में बुलाया कि आ जाओ, वो खाना खाने लगे दोनों बच्चे बैठ के, एक वो आई थिंक ही वाज एन अपर कास्ट एंड हिज फ्रेंड वाज अ दलित, जब उनको मालूम पड़ा कि दलित बच्चा जो है वो खाना खा रहा है तो उसको मार मार के वहाँ से, मतलब ही स्टिल इन हॉस्पिटल दैट पुअर बॉय, एंड देयर इज अनदर बॉय आल्सो हु वाज बीटन अप इन द सेम वे, कोई अपनी शादी कराने को जा रहा था उसको भी पकड़ के बहुत बुरी तरह मारा गया, किसी ने मूछें रखी हुई थी मूछों पर ताव दे रहे थे, कोई दलित था उसको भी इस तरीके से मतलब ट्रीट किया गया, तो ये हो क्या रहा है? तो हाउ कैन वी इवन टॉक इन दिस मैनर? मैं आपसे पूछ रहा हूँ सर, आपको लगता नहीं है कि वी शुड लुक एट दिस नाउ इररिस्पेक्टिव ऑफ व्हिचएवर पार्टी इज इन पावर, एंड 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 वी शुड स्टार्ट फ्रॉम द बॉटम अप, दैट्स इट, व्हाट डू यू थिंक इंग्लिश साहब? नॉट ओनली नांदेड़, इट इज हैपेंड इन, जैसे आपने बोला कि मूछे रखने पे होता है, खाना खाने पे, गए शादी खाने पे, वो सतारा का इंसिडेंट है, वो सतारा का जी। तो इसके अलावा भी इंसिडेंसेस है, मैं आपको बता दूं, जैसे कि फोन पे रिंगटोन बजती है, डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर का गाना बजता है, तो उस बच्चे को भी पीटा गया था, और ये शुरुआत तो अभी से नहीं है ना सर, इसके पीछे भी जब अगर जाओगे तो आप फेरलान जी देख लो, फेरलान जी ऑल्सो यू नो सर, केरला जी तो सबसे बड़ा ब्रूटल ह्यूमन हिस्ट्री में जो हत्याकांड हुआ था उससे तो बड़ा और क्या हो सकता है। तो ये जो एक्सप्लॉयटेशन है ये ऐसे ही चलते आने वाला है, अगर इस एक्सप्लॉयटेशन को रोकना है। इनफैक्ट राजस्थान का भी मैंने एक केस सुना था, गुजरात का भी केस सुना, वो बच्चा स्कूल में पानी पी रहा था पॉट में से, तो उसको भी वहां पे उसके शिक्षक ने बहुत मारा पीटा था। सर राजस्थान का तो केस था, वो घोड़े पे चढ़ के शादी के लिए जा रहा था, उसको उतार के जान से मार दिया उसको,
जोधपुर का केस है, उसको उतार करके जान से मार दिया उसको. मतलब ये क्या है, ये हिंदुस्तान में 21वीं सदी के हिंदुस्तान में ये हो रहा है? मतलब ये वेयर वी आर हेडिंग टुवर्ड्स, ये सवाल उठता है. तो व्हिच इज व्हाई इट ब्रिंग्स मी बैक टू द ओरिजिनल क्वेश्चन, व्हाई इज बहन मायावती जी नॉट द लीडर ऑफ ऑल द दलित पार्टीज? मतलब सबको ये दिख तो रहा है कि ये हो रहा है हमारे साथ, और सबको ये भी मालूम है कि बहुजन समाज पार्टी जो है वो सबसे बड़ी पिछड़े वर्ग की और दलित वर्ग की पार्टी है, सबको मालूम है. उसके बावजूद आपके साथ लोग जुड़ क्यों नहीं रहे हैं जिनको जुड़ना चाहिए? इंग्लिश साहब, नो डाउट सर, बहन जी इज द नेशनल लीडर एंड एज वेल एज जितने भी दलित पार्टीज है, और लोग तो सपोर्ट कर ही रहे हैं बहन जी को, लेकिन दलित पार्टी के लीडर्स को भी वन डे दे हैव टू कम एंड दे हैव टू बहन जी की लीडरशिप उनको एक्सेप्ट करनी पड़ेगी. क्योंकि एज आई सेड कि ये जो पल अभी हम देख रहे हैं देश के अंदर में, एट्रोसिटीज बढ़ रही है तो, और जो ये किसी भी चीज के ऊपर दलितों को मारा पीटा जा रहा है कोई भी छोटे रीजंस को लेकर, तो ये सारी चीजें अगर रोकनी होगी तो हमें एक कुशल प्रशासक इस देश के अंदर में बहुत जरूरी है. लेकिन एक चीज नहीं भूलनी चाहिए सर, चलते चलते इंग्लिश साहब, एक चीज नहीं भूलनी चाहिए, बहन मायावती जी को सबसे पहले मुख्यमंत्री भारतीय जनता पार्टी ने बनाया, ये याद रख लीजिए सर. अलायंस हुई थी बीएसपी और बीजेपी की, बीजेपी ने ये तय किया कि पहले 2.5 साल आप मुख्यमंत्री रहिए, उसके बाद हम आएंगे. सो डोंट यू शुड थैंक द बीजेपी फॉर मेकिंग मायावती जी एज चीफ मिनिस्टर. जी बोलिए सर, बोलिए प्लीज. आई सेड ना, आई फर्स्टली थैंक बिकॉज हाफ ऑफ द आवर लड़ाई जो है हमारी फाइट, वो उन्होंने कांग्रेस के साथ जो भी कर रहे हैं वो खत्म कर रहे हैं, क्योंकि अगला फाइट हमारा और उनका ही स्ट्रेट अवे होने वाला है. और दूसरी बात, वो जो आप बता रहे हो सर की सीएम बनाया था, तो वो तो अपने टर्म्स एंड कंडीशन पे हुआ था. माननीय कांशीराम साहब जी ने उस समय पूरे देश को बता दिया था कि कम नंबर के संख्या बल पर भी हम मुख्यमंत्री पद हासिल कर सकते हैं और सरकार भी बना सकते हैं. ये एग्जाम्पल तो माननीय कांशीराम जी ने सेटअप किया था, जबकि उनको तो दोनों पार्टियों से भी कहा जा रहा था कि हमारे साथ मिलकर सरकार बनाओ. Prashant Dhingle sir, thank you very much for joining us. Great pleasure talking to you. As always, hope to do this more often. Thank you very much. Namaskar sir. Same here. Thank you. Right now, let's go across to Mr. Shailesh Pandey. Shailesh Pandey sir, Bharatiya Janata Party ke hamare saath hain is waqt. Aur The BJP is very confident, Pradeep ji. Yes, sir. वो कहते हैं 370 से कम तो आने का सवाल ही नहीं है. बिल्कुल नहीं. जी पूछ लेते हैं पांडे जी से. पांडे जी नमस्कार. नमस्ते नमस्ते. नमस्कार पांडे जी. जलेश पांडे जी, क्या बात, जबरदस्त लग रहे हो पांडे. अरे क्या चमक रहे, मुझे लग रहा सीधा स्पा से यहाँ पे आ रहे हैं, मसाज करा के आ रहे हैं यहाँ. कोई लग रहा नहीं, कोई बॉलीवुड के शूट करके आ रहे हैं या शूट करके आ रहे हैं, हो सकता है. जी नहीं, देखिए भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता ज्यादातर समय जनता के बीच में रहता है और जनता के समस्याओं के समाधान के लिए सतत कार्यरत रहता है, क्योंकि हमारे देश के जो प्रधानमंत्री है वो 365 दिन में एक भी दिन छुट्टी नहीं लेते, 365 दिन लगातार काम करते रहते हैं. तो आज हम सभी जैसे छोटे कार्यकर्ताओं के लिए नरेंद्र मोदी जी प्रेरणा स्रोत है, और हम उनको अपना मार्गदर्शक, अपना नेता, अपना प्रेरणा स्रोत समझकर हम भी जनता के बीच में ही हमेशा रहते हैं. और 370 पक्के इस बार 100% 400 पार राज्य 400 पार एनडीए 370 आपके. तो पांडे जी ये भी बता दीजिए, जहां तक महाराष्ट्र का प्रश्न है, आज की तारीख में महाराष्ट्र में जी कहा जा रहा है, मुझे मालूम नहीं अंदर असल में क्या है, अंदर असल में क्या हो रहा है, अगर कोई बताता भी है तो वो न्यूज के ऊपर बताने लायक बात तो होती नहीं है सर. किसी ने अगर कोई कॉन्फिडेंस में बात बताई है तो हमें तो इतने साल हो गए जर्नलिज्म में, हमने तो आज तक कभी किसी का कॉन्फिडेंस ब्रेक किया नहीं. किसी ने अगर कोई बात बताई है तो आगे बताने वाली जरूरत नहीं होती जब तक कि आधिकारिक तौर पर कोई ना बताए. तो अंदर जो खींचातान चल रही थी या चल रही है, जिसके ऊपर मीडिया में चर्चा है, क्या वो खत्म हो गई है? क्या अजीत दादा पवार जी मान गए हैं? क्या एकनाथ शिंदे जी मान गए? क्योंकि मेरी बात इसमें छोटी सी सुन ले, छोटा सा मेरा एक सवाल है और उसमें मेरा एक ओपिनियन भी है, मेरा विचार भी है. मेरा विचार ये है कि भारतीय जनता पार्टी को ज्यादा से ज्यादा सीटों पर लड़ना चाहिए, ये मैं मानता हूँ, क्योंकि यहाँ पर अगर किसी की विनेबिलिटी है तो सबसे ज्यादा भारतीय जनता पार्टी की. अब आप बोले बिल्कुल प्लीज. नहीं बिल्कुल, मैं
राजीव जी आपके बातों से पूरी तरह सहमत हूँ, क्योंकि आपका एक बहुत बड़ा लंबा करियर पत्रकारिता क्षेत्र में रहा है, सहारा समय से लेकर और आज तक आपका जो आरबी के शो आता था वो जग विख्यात था, भारत विख्यात ही नहीं सर, आरबी के बिल्डर का नाम है आरकेबी शो है सर। और आप तो एक सुविख्यात पत्रकार है, बहुत अनुभवी पत्रकार है, तो आपने जो बात कही मैं आपकी उस बात से पूरी तरह से सहमत हूँ कि भारतीय जनता पार्टी महाराष्ट्र में एक सबसे बड़े दल के रूप में यहाँ पर कार्यरत है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी और हमारे महाराष्ट्र के नेता आदरणीय उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस जी ने अपना बड़ा दिल दिखाते हुए, क्योंकि हमको भारत माता को विश्वगुरु बनाना है, हमारी जो विचारधारा है अंत्योदय की विचारधारा है, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी की विचारधारा अंत्योदय, हमें देश के 140 करोड़वें व्यक्ति के अंतिम व्यक्ति का उत्थान करना है, विकास करना है, उसको आगे बढ़ाना है, ये विचारधारा है। इस विचारधारा के लिए हम अपने आप को भी जहां हमें ऐसा लगता है हम वहां पर सामने वालों को बड़ा बनाने की कोशिश करते हैं, और महाराष्ट्र में वही हुआ है कि एकनाथ शिंदे जी को, जबकि कम विधायक और सांसद की संख्या रहते हुए भी हमने उनको मुख्यमंत्री बनाया पार्टी ने, और उप मुख्यमंत्री अजित पवार जी को भी साथ में लिया बड़े मन से, और सबको साथ में लेकर सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास जीतते हुए हमारे भारतीय जनता पार्टी महाराष्ट्र में काम कर रही है। और हमारे जो शीर्ष नेतृत्व है, क्योंकि ये चुनावी समय है तो चुनावी समय में जो भी निर्णय होते हैं ये कांग्रेस पार्टी नहीं है क्योंकि हाई कमांड काम करता है, यहाँ कोई हाई कमांड नहीं है, यहाँ चुनाव के समय में हमारी जो पार्लियामेंट्री बोर्ड होती है आप देखते हैं कि रोज मीटिंग होती है, किसी भी प्रदेश में के सांसदों का जब टिकट का बंटवारा है, किसी क्षेत्र के सांसदों का टिकट देने की बात आती है तो उस प्रदेश की कोर कमेटी और हमारा सांसदीय चुनाव समिति जो है वो बैठती है और वो फिर निर्णय लेती है कहाँ पर किसको टिकट देना है, किसको नहीं देना है, किसको लड़ाना है, किसको नहीं लड़ाना है। और उसी दरमियान भारतीय जनता पार्टी की ये पूरी कोशिश है, क्योंकि पांडे जी आज प्रधानमंत्री प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने वो बिल गेट्स को वो झलक दिखाया, वो विकसित भारत का झलक दिखा दिया, उन्होंने कहा कि यहाँ पर ये नया भारत है। जब बच्चा पैदा होता है तो आई भी बोलते हैं, माँ आई भी बोलते हैं और AI भी बोलते हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है। मोदी साहब ने वो दिखा दिया कि भारत का क्वांटम जंप लिया है, सोच में विचारों में दूरदृष्टि में, बच्चा पैदा होते तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का बात करते हैं, आई का बात करता है, बिल गेट्स में चर्चा करते हुए पूरे दुनिया देख रहा है कि भारत कितना विकसित हो गया है। तो ये इस पे थोड़ा रोशनी डालेंगे, क्या सचमुच विकसित भारत, बच्चे, नया भारत इस प्रकार से है पांडे जी? जी बिल्कुल, देखिए देश के यशस्वी प्रधानमंत्री विश्व नेता आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने कई बार लाल किले से भी और जनता को संबोधन देते हुए भी, यहां तक कि मन के बात में भी हमेशा ये बात कही है कि हमें अपने देश को 2047 तक एक विकसित भारत बनाना है, भारत माता को विश्वगुरु बनाना है। तो विश्वगुरु बनाते हुए जो नई तकनीक है उन नई तकनीकों का पूरा उपयोग करते हुए हमें देश को आगे बढ़ाना है। अब उन्होंने जो AI और आई की बात कही मैं भी सुन रहा था, मेरे लिए भी वो बड़ा भावुक पल था कि किस तरह से आदरणीय नरेंद्र मोदी जी एक संवेदनशील व्यक्तित्व है कि उन्होंने AI की तुलना आई यानी माँ से, क्योंकि मैं महाराष्ट्र का हूं, आप भी, हम सभी लोग महाराष्ट्र के हैं, महाराष्ट्र में माँ को हम आई कहते हैं, देश के अन्य क्षेत्रों में भी, कर्नाटक वगैरह के कई क्षेत्रों में भी माँ को आई कहते हैं। आज माँ से जोड़ना यानी ममत्व से जोड़ना, भावुकता से जोड़ना, यानी देश के विकास को वो मातृत्व मातृशक्ति, क्योंकि वो शक्ति के पूजक है आदरणीय नरेंद्र मोदी जी, इसलिए वो शक्ति की उपासक है, इसलिए उन्होंने वो मातृत्व माँ शक्ति से देश के प्रगति को जोड़ने की जो बात कही वो सही में सारे देशवासियों का मन जीत लिया, दिल को छू लिया नरेंद्र मोदी जी। और उन्होंने जो बात कही टेक्नोलॉजी के ऊपर, AI की तकनीक से हम किस तरह से देश को विकसित कर सकते हैं, IT सेक्टर में आज देश
दुनिया में सबसे अच्छा काम कर रहा आईटी सेक्टर में, जो कंडक्टर्स वगैरह पहले हमें इंपोर्ट करने पड़ते थे चाइना से, हांगकांग से, सिंगापुर से, आज वो नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में आईटी के बहुत सारे हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर है, जिसका डेवलपमेंट, जिसका मेकिंग, जिसका मैन्युफैक्चरिंग आज हिंदुस्तान अपने देश की धरती पर आत्मनिर्भर भारत के रूप में कर रहा है, स्वावलंबी और आत्मनिर्भर की भावना से कर रहा है। शैलेश पांडे जी, जी जी, जैसे मुंबई शहर है ना आपका, हमारा शहर है मुंबई, जी बिल्कुल मुंबई, जी MUM, मम, दैट इज मदर इन इंग्लिश, BA मदर इन गुजराती, आई मदर इन मराठी, तो हमारा मुंबई शहर जो है ना वो बिल्कुल हमारी माँ है। तो मेरा एक कहना है, और वो मुंबा, वो मुंबा देवी का शहर, मुंबा देवी जी, लेकिन मेरा सवाल कुछ और है। आप जो है, जब तक मुंबई को एक बार फिर देश के विकास में विकसित इंजन नहीं बनाएंगे, तब तक जो सपना है 5 ट्रिलियन इकोनॉमी बनाने का, 10 ट्रिलियन इकोनॉमी बनाने का, वो पूरा नहीं होगा सर। वो यूपी और बिहार और मध्य प्रदेश से होगा, मानता हूँ, वहाँ की कंट्रीब्यूशन रहेगी, लेकिन सबसे पहले आपको मुंबई को एक बार फिर वही शोहरत देनी पड़ेगी जो उसकी पहले थी। जो आज इंडस्ट्री मुंबई से निकल गई है, जो बाकी सुविधाएं जो मुंबई में होनी चाहिए थी, जो आज की तारीख में उसके ऊपर काम चल रहा है, लेकिन नहीं है, बाकी कैपिटल जो है वापस मुंबई में लाना पड़ेगा। क्या इसके ऊपर कुछ सोच विचार चल रहा है सर? जी बिल्कुल राजीव जी, मैं आपको बताना चाहूंगा और आपके माध्यम से देश की जनता को ये मैं बताना चाहूंगा कि भारतीय जनता पार्टी आदरणीय देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में आप देखेंगे कि मुंबई के संपूर्ण विकास के लिए किस तरह से यहाँ पर सबसे पहले, क्योंकि कोई भी बिजनेस डेवलपमेंट के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर का और विकसित होना बहुत ही आवश्यक होता है। आप देखेंगे देश का ही नहीं, दुनिया का सबसे बड़ा जो सागरीय सेतु है, अटल सेतु का निर्माण हुआ और नरेंद्र मोदी जी ने ही भूमि पूजन किया और नरेंद्र मोदी जी ने ही उसका उद्घाटन भी किया। ये क्रेडिबिलिटी है, ये अपनापन है मुंबई के प्रति आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का। उसके बाद जो कोस्टल रोड है, कोस्टल रोड का भी उद्घाटन अभी अभी हुआ है। कोस्टल रोड बनने से भी यहाँ के व्यवसाय व्यापार के लिए, मुंबई के नागरिकों के लिए बहुत बड़ी सुविधा होने वाली होगी। तीसरी बात आप देखेंगे, मेट्रो का जो जाल मुंबई के अंदर आदरणीय नरेंद्र मोदी जी और आदरणीय हमारे देवेंद्र फडणवीस जी के नेतृत्व में, देवेंद्र फडणवीस जी को मुंबई का, महाराष्ट्र का मेट्रो मैन कहा जाता है, और उनके नेतृत्व में मेट्रो की जिस तरह से जाल बिछाई जा रही है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वो सुविधा मिल सके, और वो सुविधा ऐसी ट्रेन में नए नए जो वंदे भारत की ट्रेन है, ट्रेन का जो सौंदर्यीकरण है वहां पर सुविधा लोगों को देना है, और ट्रेन, मेट्रो और बस, ये तीनों सर्विसेज को जनता के लिए, व्यापारियों के लिए, आम नागरिकों के लिए, ताकि वो एक टिकट निकाल के आदमी वो ट्रेन में भी बैठ सके, ट्रेन से मेट्रो में जा सके, मेट्रो से वो बस में जाए और अपने घर के सामने, ऑफिस से निकले तो वो सीधा अपने घर के दरवाजे तक एक ही टिकट से वो पहुंच सके। ये सुविधा देने का काम नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में, देवेंद्र फडणवीस जी के नेतृत्व में हमारी सरकार ने यहाँ पर किया हुआ है और वो चल रहा है। पांडे जी, मगर आप पे आरोप है कि आप दो टाइप ऑफ कानून लगाते हैं। एक है आपका वॉशिंग मशीन, पहले आप आरोप करते हो, लोगों को अपने पार्टी में लेते हो, बड़े बड़े नेताओं को, और फिर इनको क्लीन चिट दे देते हो। आज कल में आपने प्रफुल्ल पटेल जी को क्लीन चिट दे दिया, बोले आपका कोई सीबीआई केस नहीं है, पेंडिंग नहीं है, उसको फाइल क्लोज किया जाए। जयराम रमेश, कांग्रेस के नेतृत्व पर सब लोग कहते हैं कि यार सीबीआई ने खोटा केस पहले फाइल कर दिया था, कि सीबीआई केस फाइल करने के बाद बोलते हैं कि कुछ आरोप में सिद्ध नहीं हुआ और फाइल कर दिया। वही हमने भुजबल साहब के दिखा, प्रफुल्ल पटेल हो गए, भुजबल साहब हो गए, अजीत पवार जी हो गए, 70,000 करोड़ का इरीगेशन स्कैम, मोदी जी प्रधानमंत्री और इतना देश में, दुनिया में उनका नाम है जब वो बोलते हैं, और फिर ये सब फाइल एक के बाद एक पांडे जी क्लोज होते जा रहा है। तो लोगों में ऐसे दिख रहा है कि दो प्रकार के कानून है, ऑपोजिशन के लिए और एक हमारे साथ जो आते हैं, तो ये क्या है, ये भेदभाव किस लिए हो रहा है और इतने खुलेआम किस प्रकार से हो रहा है, चिंता का विषय हो गया है। पांडे जी, नाम्बियर जी, देखिए मैं आपकी भावनाओं का आदर करता हूं, लेकिन जो विषय माननीय उच्च न्यायालय में है, उच्चतम न्यायालय में है, ऊपर उस पर किसी भी प्रकार की टिप्पणी करना ठीक नहीं। कानून नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में इस देश के अंदर पहले से और मजबूत हुआ है, कानून अपना काम कर रहा है,
प्रशासन अपना काम कर रहा है, सरकार अपना काम कर रहा है, सरकार किसी भी कानूनी प्रक्रिया में कोई हस्तक्षेप नहीं करती। जो देश की ऑटोनोमस बॉडीज हैं, चाहे वो सीबीआई हो, चाहे इनकम टैक्स हो, चाहे ईडी हो, इनके बीच में हमारे भारतीय जनता पार्टी के सरकार का कोई इंटरफेरेंस नहीं रहता है। और यही कारण है कि आज आप देखेंगे तो ईडी ने आज जितने भी केसेस दायर किए अन्य अन्य नेताओं के ऊपर, कंपनियों के ऊपर, लोगों के ऊपर, भ्रष्टाचारियों के ऊपर, इस मोदी जी की सरकार में सबसे ज्यादा जो ईडी के केसेस हुए और उसे जो जो रिकवरी हुई है वो इस गवर्नमेंट के अंदर हुई है। क्योंकि इसके पहले के गवर्नमेंट नोटिसेस देते थे, उसके बाद केस कहां जाता था कुछ पता नहीं चलता था, लेकिन मोदी जी के नेतृत्व में यहां पर 100% रिजल्ट दिया जा रहा है, उसका रिजल्ट आ रहा है। सर, सुप्रीम कोर्ट आपकी बात से सहमत नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के एक बेंच ने अभी अभी कहा है ईडी के बारे में कि आप जान जान के सप्लीमेंट्री चार्जशीट फाइल करते रहते हैं ताकि केस चलता रहे और जो जिस शख्स को आपने जेल में रखा हुआ है उसको बेल ना मिले। ये सुप्रीम कोर्ट की ऑब्जर्वेशन है लास्ट वीक की, सर मेरी नहीं है। जस्टिस संजीव खन्ना का बेंच था, जस्टिस संजीव खन्ना, जस्टिस बेला त्रिवेदी एंड जस्टिस वेंकटेशन, यस ऑल दीज थ्री जजेस, इनकी ये नोटिंग थी। साथ में ये भी कहा गया कि जो कन्विक्शन रेट है ईडी का, ये बिल्कुल दुरुस्त बात आपने चुस्त दुरुस्त फरमाई है। पहली बार इतने ज्यादा रेड हुए हैं, आज तक अभी इतने रेड नहीं हुए, लेकिन सर रिकवरी हुई है, देश को फायदा हुआ है। रिकवरी कहां तक सर, वो रिकवरी उसके ऊपर अभी तक बहस हो रही है कि जब तक केस डिसाइड नहीं होता क्या वो रिकवरी वाजिब है या नहीं, ये तो कोर्ट तय करेगा। आपका कन्विक्शन रेट 2% है सर, लेस देन 1.98% है कन्विक्शन रेट जो है, और वो कन्विक्शन रेट इसलिए कम है क्योंकि केसेस कम है। अभी तक 23 केस तो डिसाइड हुए हैं पूरे के पूरे। और तीसरी चीज जो सबसे बड़ी चीज है, ईडी बनाया गया था देशद्रोहियों के लिए, ईडी बनाया गया था इंटरनेशनल मनी लॉन्ड्रिंग के लिए, ईडी बनाया गया था ड्रग्स के लिए और टेररिज्म के लिए। आज ईडी इस्तेमाल हो रहा है हर छोटे छोटे बिजनेसमैन के खिलाफ इस्तेमाल हो रहा है सर, और यहां तक के सुप्रीम कोर्ट ने तो बड़ी लताड़ा ईडी को पकड़ के, आप हर जगह में 120B लगा देते हैं। 120B इज कंस्पिरेसी। अरे भाई कंस्पिरेसी प्रूफ तो कीजिए, आज की तारीख में हर जगह 120B, हर जगह फ्रूट्स ऑफ क्राइम। उससे क्या होता है कि जो ईडी का एक जो खौफ था, एक डर था और एक जो रिस्पेक्ट थी, वेरी फ्रेंकली सब उधरा कम हो गई है। आप देखिए ना भुजबल साहब के केस में ईडी आके बोलते हैं कि साहब हमसे तो फाइल खो गई, ये क्या हुआ सर? भुजबल साहब हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं, मैं आज तक बिलीव करता हूं कि भुजबल साहब की कोई गलती नहीं है, भुजबल साहब को फंसाया गया है। और जो मुझे मालूम है, जिस दिन भुजबल साहब मुझे इजाजत दे दें, मैं आज पूरी की पूरी कहानी आज डालने को तैयार हूं सबके सामने। अभी तक उन्होंने बोला जरा चुप रहिए, ज्यादा मत बोलिए, और उन्होंने ये कहा है कि मैं अपने नेता को ज्यादा तंग नहीं करना चाहता। आप समझ गए होंगे मैं किन की बात कर रहा हूं। भुजबल साहब की कोई गलती नहीं है उसमें, मानता हूं मैं, लेकिन सर फाइल कैसे खो सकती है? पांडे जी आप ही बताइए ना, यू बी फेयर प्लीज, हाउ कैन द फाइल जस्ट यू नो गेट लॉस्ट? पांडे साहब बताइए प्लीज। देखिए कैसा है राजीव जी, कि ईडी का ज्यादातर जो केसेस होता है वो मनी लॉन्ड्रिंग से रिलेटेड होते हैं, और मनी लॉन्ड्रिंग से रिलेटेड होते ही वो चाहे फिर वो पॉलिटिशियंस हो, चाहे सरकार के काम में लेन देन का विषय रहा हो, चाहे वो बिजनेसमैन बड़े हो उनके लेन देन का विषय रहा हो, और जहाँ पे ईडी भी खुद से जाके तो कार्रवाई करती नहीं है, वहाँ पे कोई ना कोई जाके कंप्लेंट करता है, कंप्लेंट होता है, फिर उसकी तहकीकात होती है, पहले एफआईआर होना चाहिए सर, कोई और एजेंसी एफआईआर करती है फिर ईडी आती है अंदर। वही तो, पहले उनको जब केसेस होंगे तो ही ईडी को मालूम पड़ता है और ईडी का रोल वहां पे शुरू होता है। लेकिन राजीव जी मैं आपसे ये कहना चाहूंगा कि जो लोग इस पर हायतौबा मचाते हैं विरोधी पक्षिया, विशेष तौर से कांग्रेस पार्टी, आज अगर हम मैं उनका कच्चा चिट्ठा बोलने जाऊं, पिछले 10 सालों में उन्होंने 10 लाख करोड़ का भ्रष्टाचार किया, 1,76,000 करोड़ का तो स्पेक्ट्रम घोटाला है, 10 लाख करोड़ का तो सर कहां मिला है, ऐसे कम से कम 150 घोटाले करने वाली कांग्रेस पार्टी आज किस मुंह से जो देश के जो ऑटोनोमस बॉडी है, चाहे ईडी हो, इनकम टैक्स हो, सीबीआई हो, इन पर किस तरह से वो प्रश्न चित्त उठा? उनको तो संवैधानिक रूप से, नैतिक रूप से कोई अधिकार ही नहीं ये विषय पर बोल के, क्योंकि उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। मैं तो, मुझे तो ऐसा लगता है कि, और मैं इससे स्पष्ट रूप से कहता हूं कि कांग्रेस अपने गिरेबान में झांटी है,
कांग्रेस की वजह से आज देश, सर आज कांग्रेस सिर्फ इलेक्टोरल बॉन्ड की बात कर रही है, आज कांग्रेस सिर्फ ये बात कर रही है कि इलेक्टोरल बॉन्ड के द्वारा आपने पहले ईडी का रेड कराया, सीबीआई का रेड कराया, इनकम टैक्स का रेड कराया और उसके बाद लोगों ने इलेक्टोरल बॉन्ड खरीद करके आपको दे दिए और उसके बाद सारे रेट बंद हो गए, ये कहा जा रहा है सर। पांडे साहब ये कांग्रेस का आरोप बेबुनियाद है, निराधार है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी सिर्फ और सिर्फ आरोप ही करती है, इसके अलावा कुछ करती नहीं है। मुझे बताइए भारतीय जनता पार्टी की जो विचारधारा है, जो सिद्धांत है, वो हमने हमेशा कहा है कि हम देश के अंदर कोई भी काम करेंगे वो पारदर्शकता से करेंगे, प्रामाणिकता से करेंगे, ईमानदारी से करेंगे। हम ईमानदारी की बात करते हैं, हम पारदर्शकता की बात करते हैं, हम प्रामाणिकता की बात करते हैं, क्योंकि हमारा लेना देना जो है देश के 140 करोड़ नागरिकों से है, हमें जनता को न्याय देना है, क्योंकि जनता हमारे लिए माई बाप है, जनता जनार्दन है। एक शख्स है, शायद उन्होंने, शायद उनका नाम आपने सुना होगा, उनका नाम है परकला प्रभाकर, इकोनॉमिस्ट है, जेएनयू में थे, एनएसयूआई के प्रेसिडेंट भी थे, उसके बाद कांग्रेस के भी थे, उनके पिताजी भी कांग्रेस के एमएलए रह चुके हैं, एमपी रह चुके हैं, माताजी एमएलए रह चुकी हैं 20 साल के लिए। उन्होंने कहा है इलेक्टोरल बॉन्ड इज द बिगेस्ट ग्लोबल स्कैम, ऐसा उन्होंने कहा है, नॉट जस्ट अ स्कैम, नेशन वाइड स्कैम, इट्स द बिगेस्ट ग्लोबल स्कैम। ये शख्स जो है सर, ये आदरणीय सम्माननीय फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी के पति हैं, इन्होंने ऐसा कहा है और आगे जाकर कहा कि चंदा दो धंधा लो, ये प्रभाकर, टेका टेका लो चंदा दो, हफ्ता वसूली, फिर शेल कंपनियों से चंदा, यानी एक के बाद एक आरोप जो लग रहा है। तो ये प्रभाकर साहब, सर ये मुझे कुछ समझ में नहीं आया, ये जरा आप समझाइए, मेरी समझ के बाहर है। हिज वाइफ इज द फाइनेंस मिनिस्टर फॉर गॉड सेक, व्हाट्स गोइंग ऑन हियर सर, ये क्या हो क्या रहा है ये? देखिए देखिए राजीव जी, ये देश स्वतंत्र है, लोगों को अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, कोई कुछ भी कह सकता है, लेकिन मैं दावे से कहता हूँ, छाती ठोक के कहता हूँ, पूरी ईमानदारी से, प्रामाणिकता से कहता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी और हमारी सरकार का जो नियत थी वो एकदम साफ और पाक है। हमारा यही नियत है कि इसके अंदर पारदर्शकता आना चाहिए, इलेक्ट्रिक बोर्ड। अच्छा, आज ये कांग्रेस वाले जो है तो वो मचा रहे हैं, इनके ही जो मिनिस्टर थे पहले, उन्होंने ये पहले मांग की थी इस तरह की चीजें होनी चाहिए, और आज जब चीजें हो गई हैं तो उस पर फिर तवा मचा रहे हैं। ये तो चढ़ भी मेरा पट भी मेरा। दूसरी बात, अरविंद केजरीवाल के फोन बीजेपी को डर लगता है कि अरविंद केजरीवाल का फोन में पूरा स्ट्रेटेजी है। आम आदमी पार्टी का आरोप है कि एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट को कोड नंबर उस फोन का जो है पासवर्ड इसलिए चाहिए, उनको नहीं चाहिए, ये बीजेपी को चाहिए। कारण बीजेपी डरता है आम आदमी पार्टी से। आम आदमी पार्टी का जो स्ट्रेटेजी है उस फोन में है, केजरीवाल जी के फोन में है। उस केजरीवाल जी के फोन में पंजाब, गुजरात, आसाम, दिल्ली, ये चारों स्टेट में जीतने का स्ट्रेटेजी क्या है वो पूरा उस फोन में है। ईडी राजनीतिक हथियार है, आम आदमी पार्टी का कहना है एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट राजनीतिक हथियार है, जिसमें से ये स्ट्रेटेजी निकालकर बीजेपी को देना है। तो ये आरोप आज ही लगाए आम आदमी पार्टी की, बीजेपी का स्ट्रेटेजी है वो केजरीवाल जी के फोन में जो स्ट्रेटेजी है वो बीजेपी ऐडना चाहता है, लेना चाहता है, समझना चाहता है, इसलिए अरविंद केजरीवाल का अरेस्ट हो गया और फोन का जांच शुरू कर दिया है। पांडे जी, प्रदीप जी, भारतीय जनता पार्टी किसी से भी डरती नहीं है, और मैं तो पूरे दावे से कहता है कि हम केजरीवाल, क्या केजरीवाल जैसे लाखों लोगों से डरते नहीं, किसी के बाप से डरते नहीं। लेकिन अटल जी की मुझे वो बात, वो पंक्ति अभी भी मेरे दिमाग में बैठी है, मेरे दिल में बैठी है। अटल जी हमेशा कहते थे कि हमें डर लगता है अपने नाम, अब से हमारे नाम पर कोई उंगली नहीं उठाए, हमारे काम पर कोई उंगली नहीं उठाए, हमें लाज से डर लगता है। तो इसलिए हम प्रामाणिक लोग हैं, ईमानदार लोग हैं, भारत माता के भक्त हैं, भारत माता को विश्वगुरु बनाने के लिए हम सभी लोग संघर्षरत हैं, काम कर रहे हैं। तो भारत माता को संघर्ष विश्वगुरु बनाने के लिए अगर कोई भी केजरीवाल जैसा भेड़िया, शेर की खाल में भेड़िया है, जो कि भ्रष्टाचार के खिलाफ बात करता था, और आज उसकी पूरी पार्टी, उसके चार चार मंत्री जेल के अंदर है, मुख्यमंत्री होकर भी वो खुद जेल के अंदर है, उसके कई नेता उसका साथ छोड़ दिए, वो अन्य अन्य पार्टियों में जा रहे, और आज वो किस मुंह से ये लोग बात करते हैं भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ। मैं तो देश की जनता को बताना चाहूंगा कि केजरीवाल जी जो उनके गुरु थे अन्ना हजारे जी, जिनके
जिनके आंदोलन के कारण केजरीवाल जी तो ऐसे झूठे आदमी हैं, वहां पे आंदोलन बैठे थे जब अन्ना हजारे जी के साथ ये निर्णय हुआ था कि हमारे में से कोई भी राजनीति में नहीं जाएगा, सबने कसमें खाई थी कोई भी राजनीति में नहीं जाएगा, इसके बावजूद भी ये राजनीति में आए और आकर सीधा मुख्यमंत्री बने, और मुख्यमंत्री बनने के बाद सतत भ्रष्टाचार पे भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार, और भ्रष्टाचार भी किस तरह का, शराब नीति का, देश के लोगों को, दिल्ली के लोगों को शराब में झोंकने का, शराबी भ्रष्टाचारी, देश को अनैतिकता में झोंकने का भ्रष्टाचार किया। दिल्ली की जनता, देश की जनता केजरीवाल को कभी माफ नहीं करेगी। केजरीवाल का ढोल का पोल फट चुका है, केजरीवाल का भ्रष्टाचार उजागर हो चुका है, पूरे देश ने केजरीवाल के इस ढोंगपन को, झूठपन को और भ्रष्टाचार को देख लिया। शैलेश पांडे जी, लेकिन अभी विश्लेषकों के मुताबिक विश्लेषण ये आ रहा है कि आपने तो जान करके मदद करी है अरविंद केजरीवाल की, लगता मुझे ऐसा रहा है, क्योंकि आप कांग्रेस को खत्म करना चाहते हैं। अरविंद केजरीवाल जी, क्योंकि उनको जेल भेजा है आपने, कहा यह जा रहा है इस बार उनकी परफॉर्मेंस लोकसभा में बहुत अच्छी रहेगी, पंजाब में काफी सीटें जीत करके वो आएंगे, यानी कांग्रेस नहीं जीतेगी। ये सब काम आप लोगों ने केजरीवाल को मदद करने के लिए किया है। शैलेश पांडे जी, आप क्या कहेंगे इसके बारे में? बिल्कुल है, मैं इसे बिल्कुल सरासर गलत कहूंगा, और हमारे लिए तो इंडी अलायंस की सभी पार्टियां हमारे लिए तो एक तरह से अपोजिशन है, वो हमारे खिलाफ लड़ रही हैं, तो हम कभी नहीं चाहेंगे हम किसी को किसी भी प्रकार से मदद चलाएं, और जो हमारे खिलाफ लड़ रहा है, और हमारे मैं तो यहाँ तक कहूँगा हमारे खिलाफ लड़े या ना लड़े, ये देशद्रोही हैं, देश के खिलाफ लड़ रहे। अगर देश का पैसा कोई खा रहा है, देश में शराब नीति पैसा लेके भ्रष्टाचार करके बना रहा है, देश के अंदर अगर भ्रष्टाचार कोई कर रहा है तो देशद्रोही है, देश के खिलाफ है। और हम भारतीय जनता पार्टी और देश के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी भ्रष्टाचार पे जीरो टॉलरेंस रखने वाले। लेकिन यहाँ पर एक चीज तो है सर, एक चीज तो माननी पड़ेगी प्रदीप जी, ये मैं चाहूंगा कि शैलेश पांडे जी इस पर भी जरा सा कमेंट करें, वैसे कमेंट करने लायक है नहीं, लेकिन फिर भी आप कमेंट करना चाहें तो करें। आदरणीय अमित शाह जी ने, गृह मंत्री जी ने एक चीज बहुत पते की बात करी, वो मुझे ऐसा लगता है इट्स वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, स्पेशली विद रिगार्ड टू दिस इलेक्टोरल बॉन्ड। सर अभी जो इलेक्टोरल बॉन्ड की जो इन्फॉर्मेशन बाहर आई है उच्चतम न्यायालय के हुक्म के बाद, उसे ये तो मालूम पड़ा है कि किस पार्टी को कितने पैसे मिले हैं। चलिए बीजेपी को 6,000 करोड़ मिल गए या जितने भी मिल गए, किसी को 1,800 करोड़ मिल गए, किसी को 1,000 करोड़ मिल गए, एटलीस्ट ये इन्फॉर्मेशन तो आई है। इसके पहले तो मालूम ही नहीं पड़ता था, इसके पहले तो किसी को मालूम ही नहीं पड़ता था किसको 10,000 करोड़ मिल रहे हैं, किसको कितने मिल रहे हैं, जी बताइए शैलेश पांडे जी। बिल्कुल बिल्कुल, मैं आपकी बात से पूरी तरह सहमत हूँ राजीव जी। देखिए अमित शाह जी ने बिल्कुल दुरुस्त कहा, आज जो 20,000 करोड़ रुपए आए जी, उसमें से 4,000 करोड़ अगर बीजेपी को बता रहे तो ये 16,000 करोड़ रुपए, 14,000 करोड़ रुपए तो अन्य विपक्षी पार्टियों को भी मिले, इसमें सबसे ज्यादा टीएमसी को मिला है, डीएमके को मिला है, कांग्रेस को मिला है, आरजेडी को मिला है, शिवसेना को, आम आदमी पार्टी को भी मिला है, आम आदमी पार्टी को भी सबसे ज्यादा मिला है, ज्यादा नहीं 2 या 3 करोड़ मिले, लेकिन मिले ठीक है, लेकिन सभी को मिले ना जी, मिले। हमारी भूमिका क्या थी कि हमें पारदर्शक इलेक्टोरल ये सिस्टम बनाना था, क्योंकि उसमें ब्लैक मनी नहीं आए, उसके अंदर भ्रष्टाचार नहीं हो, जो भी पैसा दे पता तो चले कि किसने पैसा दिया, क्या दिया, चलिए उसमें और किसको कितना आया होगा कि अभी और किसको कितना आया जी। अभी ये विषय सुप्रीम कोर्ट में है, सुप्रीम कोर्ट के आदेश का हम सभी लोग को थोड़ा सा इंतजार करना चाहिए, लेकिन फिर भी अंत में मैं यही कहूंगा कि हमारी नियत और नीति दोनों साफ है, और इसीलिए हम प्रामाणिकता। सुप्रीम कोर्ट का कौन सा निर्देश अभी आना है सर? सुप्रीम कोर्ट का भी कौन सा निर्देश आना है? सुप्रीम कोर्ट का तो निर्देश आ गया, उन्होंने कह दिया इलेक्टोरल बॉन्ड्स इलीगल है, खत्म कीजिए इसको, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। अभी और किस निर्देश की इंतजार कर रहे हैं आप सर? नहीं अभी अभी इसके वजह से कई लोग और वहां पर कोर्ट में अपनी बात रखने वाले हैं, वो बात रखी जाएगी, फिर उसके बाद जो भी फाइनल जजमेंट आएगा। पांडे जी आज उसके बाद फाइनल जजमेंट, ओके प्लीज गो अहेड। आज आज जिस प्रकार से मोदी जी और बिल गेट्स के जो आपस में चर्चा कर रहे थे, पूरे देश दुनिया देख रहे थे, एंड उसमें मोदी जी एक चीज को बहुत ढंग से हाईलाइट कर दिया, उनके जो जैकेट वो रिसाइकल जैकेट है, रिसाइकल कपड़े और रिसाइकल प्लास्टिक के जैकेट है। तो ये पूरे दुनिया जो बोलते हैं कि हमें
एनवायरमेंट को प्लैनेट अर्थ को प्रोटेक्ट करना है, हमें क्लाइमेट चेंज के खिलाफ हमको कुछ ठोस कदम उठाने हैं, हमको रिसाइकल वेस्ट को किस प्रकार से, क्या आपको लगता है कि मोदी जी ने वो जैकेट पहन के पूरे विश्व में एक संदेश भेज दिया है कि हम सिर्फ बातें नहीं करते, हमारा प्राइम मिनिस्टर वो जैकेट रिसाइकल जैकेट पहन के चलते हैं, जहां प्रदूषण को ठीक करना हो, प्लैनेट अर्थ को बचाना हो, एक जबरदस्त संदेश, इसको कैसे देखते हो आप पांडे जी? जी प्रदीप जी, देखिए आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ये आज के दिन में विश्व नेता हैं, ये सिर्फ हिंदुस्तान के नेता नहीं विश्व नेता हैं, पूरी दुनिया उनको आशा भरी निगाह से देखती है पूरे विश्व के लिए, और ये हम सभी के लिए बड़ा ही गर्व की बात है, क्योंकि मोदी जी ने और हमारे देश का ये हमेशा से नारा रहा है वसुधैव कुटुंबकम का। आज G20 में जिस तरह से नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में G20 हुआ, भारत गौरवान्वित हुआ और देश का चर्चा, मोदी जी की चर्चा पूरे विश्व में फैली, और मोदी जी के जो विचार है ग्रीन एनर्जी को ज्यादा से ज्यादा उपयोग में लाना और सोलार सिस्टम को ज्यादा से ज्यादा उपयोग में लाना, IT सेक्टर को ज्यादा से ज्यादा उपयोग में लाकर भारत को आगे बढ़ाना, पर्यावरण के प्रति नरेंद्र मोदी जी बहुत ही संवेदनशील है, इसके कारण उन्होंने सिर्फ मुंह से बोला नहीं और कर्मों से करके भी दिखाया, क्योंकि नरेंद्र मोदी जी कर्म योद्धा है, कर्म पुरुष है, विकास पुरुष है, इसीलिए उन्होंने वो रिसाइकल तो आपने देखा होगा कि बात करते हुए किस तरह से संवेदनशीलता से वो बिल गेट्स से बता रहे थे, माँ को भावनात्मक तरीके से वो मातृत्व को शक्ति को उन्होंने AI से जोड़ा, वो बताया, तो ये सारी चीजें हैं जी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से जोड़ा गया। लेकिन शैलेश पांडे जी ये बता दें कि अभी महाराष्ट्र की 48 सीटों में भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाली महायुति को कितनी सीटें आ रही है, 48 में से कितनी? हमारा जो इस बार टारगेट है वो 45 सीटों का टारगेट है, और मुझे पूरा विश्वास है कि हमारी महायुति भारतीय जनता पार्टी, शिवसेना शिंदे जी की और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी अजित पवार जी की, और हमारी जो छोटे पार्टियां हैं राष्ट्रीय समाजवादी समाज पक्ष है और अन्य पार्टियां, सभी मिलकर 45 से अधिक सीटें लाएंगी और क्लीन शिप महाराष्ट्र होगा, महाराष्ट्र पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी के साथ है। पूरे हिंदुस्तान में हम 400 पार करेंगे, NDA 400 पार करेगी और देश की जनता 370 सीट देगी, बीजेपी भारतीय जनता पार्टी को 370 सीट देश की जनता देने जा रही है, और राजीव जी आपको आश्चर्य जब हम मिलेंगे, जब ये रिजल्ट आएगा, मुझे तो ऐसा लगता है कि भारतीय जनता पार्टी को 370 से भी अधिक सीटें मिल सकती है। आज देखिए मैं बड़े ही रोमांचित होकर जम्मू कश्मीर में कश्मीर के मुसलमान भाई और बहनों को इंटरव्यू को देख रहा हूं, जिस तरह से कश्मीर के अंदर कश्मीरी मुसलमान भाई बहन मोदी जी का गुणगान कर रहे हैं, उनको सिर्फ ये चाहिए कि हमें आज तक वहां पे पत्थरबाजी होती थी, आज तक वहां पर आतंकवादी घटनाएं होती थी, और यही PDP के महबूबा मुफ्ती कहती थी 370 हटेगा खून की नदियां बह जाएंगी, तिरंगा उठाने वाला कोई नहीं रह जाएगा, ऐसी दो देशद्रोहपूर्ण बातें करने वाली PDP नेशनल कॉन्फ्रेंस आज वहां गायब हो गए, वहां पे सिर्फ नरेंद्र मोदी दिख रहे हैं, नरेंद्र मोदी और देश तो आपकी अलायंस पार्टनर है, उनको तो मत कोसिए, ठीक है उस वक्त आप आए जम्मू कश्मीर में, आज तो नहीं है ना सर, आज तो नहीं है ना आज लेकिन चलिए कश्मीर आपको बहुत कश्मीर और कश्मीरियत नरेंद्र मोदी जी के साथ अच्छी हुई है, इसमें कोई दो राय नहीं, कश्मीर की तो ये चमत्कार है ना सर, ये चमत्कार है, 2 करोड़ से ज्यादा, ये नरेंद्र मोदी जी का चमत्कार है, 2.25 करोड़ से ज्यादा पर्यटक गए पिछले साल कश्मीर में 2023 में, हाईएस्ट फुटफॉल वो सर 1947 से आज तक सबसे ज्यादा पर्यटक पिछले साल गए कश्मीर में, उसमें कोई दो राय, राजीव जी पिछले 40 साल से मुहर्रम का जुलूस नहीं निकला था, अभी पिछले साल मुहर्रम का जुलूस निकला, चमत्कार हुआ है, ये आदरणीय नरेंद्र मोदी जी और अमित शाह जी का चमत्कार है, भारतीय जनता पार्टी के सत्ता शासन का, हमारे प्रामाणिक विचार का। मैं उम्मीद करता हूँ शैलेश पांडे जी 4 जून को आप अपने आप को जरा फ्री रखेंगे थोड़ी देर के लिए हमारे लिए, जब रिजल्ट आ रहे होंगे आपसे बात करने में बहुत मजा आएगा कि 370 आई या 470 आई या 270 आई, देखना पड़ेगा, ठीक है सर, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, बहुत अच्छा अनपेक्षित रिजल्ट आएगा और अच्छा है, जय भवानी, जय श्री राम।
जय जय महाराष्ट्र, जय श्री राम, जय श्री राम, जय हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव। Whether the PDP was a partner of BJP, you can't just attack your former partner. I mean, you were, they were there with you, both BJP Mufti Mohammad Saeed Sahab and circumstantial agreements and sir, जो भी है सर, जो भी अलायंस में तो थे ना यार, मतलब ये ऐसा क्या, this is in bad taste, very frankly speaking. But there's no doubt that Prime Minister Modi has turned Kashmir into something valuable. An asset for the nation, Article 370 abrogation, you know, schools, theatres, trade, commerce, everything flourishing there and the people accepting it. Bohram procession, as you always say, one of the, you can stars out their medals. These things never happened in Kashmir and things are changing. Shivratri ki celebration hui, Bohram hua, abhi Holi ki celebration hui. ना जाने और कुछ हुआ है तो थोड़ी बहुत नॉर्मलची तो आई है उसमें। And the people suddenly agreed to the very fact that India के साथ जुड़ने से हमारा भला ही है। अरे POK के भी लोग बोल रहे हैं इधर। जाहिल देश के साथ, पाकिस्तान के साथ संबंध रखे, वहाँ खुद ही सब कुछ बर्बाद है। And you know कश्मीर को भी बर्बाद कर देंगे। I'll tell you what, the electoral bonds thing is not going to go away. It's not going to be so simple for the BJP. It is not going to I want to understand how is it going to affect the common man. I mean, is गरीब आदमी से क्या common man का ये कौन से party को क्या affect क्या है? Sir, common man का क्या है कि is it intellectual talk about? नहीं sir, ऐसा है common man का ये कि भाई इसने फलाफला आदमी ने पैसे खाए, जैसे कि telecom scam हुआ, तथाकथित तौर पे 2G scam था, प्रदीप जी आपको याद होगा। बिल्कुल। उसमें आदरणीय सम्माननीय controller and auditor general जो थे, जो बाद में बीजेपी में चले गए, उन्होंने कहा 1,73,000 crore का स्कैम है। मुझे भी याद है, 1 lakh मुझे तो अभी तक याद है। वी वर इन अ डिफरेंट चैनल बोथ ऑफ अस एंड वी कैरीड दैट स्पीच ऑफ एलके अडवाणी जी लाइव। यस यस। उसने कहा कि भाई मेरे तो होश उड़ गए, मुझको तो मालूम भी नहीं है कि इतना बड़ा नंबर भी हो सकता है, 1,73,000 crore। अरे भाई जब सुप्रीम कोर्ट ने दोबारा उसकी ऑक्शन कराई तो 20,000 crore भी नहीं मिला, तो 1,73,000 कौन देगा करोड़ किसी चीज के लिए जिसकी कीमत 20,000 crore से भी ऊपर नहीं है? तो मतलब आई डोंट अंडरस्टैंड दिस। और अभी द सुप्रीम कोर्ट हैड रूल्ड एट दैट टाइम, इट वाज अ वेरी क्लियर कट रूल प्रदीप जी, दैट देयर विल बी नो डिस्ट्रीब्यूशन, नो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ स्पेक्ट्रम वाया गवर्नमेंट डिसीजन, एग्जीक्यूटिव डिसीजन के द्वारा नहीं होगा। और आप अभी वही करने जा रहे हैं सैटेलाइट बैंडविड्थ को लेकर के, you are not auctioning it sir, to matlab kya hua ye, ek aam insaan jo normal hai usko chahiye, main usi par aa raha hu, wo internet chahiye, agar wo jo internet ab baat karo kisko diya kisko nahi, wo lekin mujhe cheap internet chahiye, aur mujhe ekdum cheapest phone rates feasible and strong internet ke main kaha bhi operate karu, agar mujhe pura chahiye to mari Pradeep ji, the cheapest phone rates were brought by Mr. A. Raja, the cheapest rates they said at that time A. Raja claimed, because he lowered the rates to such an extent that people had to pay only 1 rupee per call or the calls became free, that all these companies got together to oust him. That's what he says. To logon ko to effect hua, aur dusra logon ka effect kya tha, jab hum hi log bahar jate the sadak pe, har ek ko ye batata tha 1,71,000 crore ki chori ho gayi, 1,71,000 crore ki chori ho gayi। तो आज की तारीख में इलेक्ट्रल बॉन्ड का जो इश्यू है, अब ये कहा जाएगा 20,000 crore की चोरी हो गई। That's how it will affect the common man. That's it. They need to convince the people, and the people need to be convinced. That is their job. That is not our job. That's what I'm saying. ये हमारा job थोड़ी है। अब चिल्लाते रहे, मगर ग्राउंड में कुछ फर्क हुआ नहीं हुआ? That is up to अभी लोग यही बिलीव करेंगे विकसित भारत, लोग यही बोलेंगे कि राम मंदिर ने बनाया। अगर बशर्ते, देखिए राम मंदिर के ऊपर कोई आर्गुमेंट नहीं है। आर्टिकल 370 आपने हटाया। राम मंदिर आर्टिकल 370 35A के ऊपर कोई भी आर्ग्यूमेंट नहीं है, लेकिन विकसित भारत की जहां पर बात आ जाती है वहां पे गैस सिलेंडर की बात आ जाती है। एक बार गैस सिलेंडर आया, उसके बाद किसी को पैसे नहीं थे गैस सिलेंडर खरीदने के लिए। 45 के 55 रुपए का पेट्रोल हुआ करता था, आज की तारीख में 104 रुपए का हो गया। डॉलर जो था वो 60 और 65 के बीच में था, तब कहा जाता था आप डॉलर तो मेरी उम्र के भी ऊपर ऊपर चला जाएगा। और ये जो अभी प्रधानमंत्री है, इसे तो क्लियर कट होता है, जब रुपए की कीमत गिरती है इसका मतलब
भ्रष्टाचारी सरकार है, आज की तारीख में 83.5 रुपए का डॉलर है सर। सर आज भी राहुल गांधी चिल्ला चिल्ला के बोल रहे हैं कि जीएसटी और नोटबंदी ने इस देश के स्मॉल स्केल सेक्टर को खत्म कर दिया है, एमएसएमई को खत्म कर दिया है, मगर आज भी एक गरीब आदमी को आप पूछेंगे कि क्या नोटबंदी सही था तो बोलता है स्टैंड बाय प्राइम मिनिस्टर मोदी। He lost Karnataka, he lost Himachal Pradesh, he lost Punjab. But he lost Delhi. He still has around 38% of the vote share. That's right. All I'm saying is, he's still the number one party. I mean, sir, nothing has changed where Mr. Modi is concerned. All I'm saying is there is every possibility that by the time you come around to the Lok Sabha elections, Mr. Modi might even lead the BJP to over 400 seats. They may contest 380 and might even get 400. One never knows, considering the election commission. No, that's what you said. I mean, but Rahul Gandhi, if he's able to impress upon the people, agar Rahul Gandhi ka Bharat Jodo Naya Yatra, East to West, ek success hai. Agar log vishwas karte, believe karte hai. Sir, Yatra success hai. No, hum log chahte hai ki jo 2013 mein jo wave tha, ki sab jagah hi chala tha, Modi, we want a change. Ek change hum dekh rahe the, ki Congress led government is going to go. Sir, that is not visible right now. The Congress led in 2013, लोग को फील कर महसूस इट वॉज इन द एयर दैट दिस गवर्नमेंट इज गोइंग टू डू। क्या वो माहौल अब है? नासर साहब से पूछते हैं, हमारे साथ हैं नासर साहब। नासर साहब हमारे बड़े अच्छे मित्र कांग्रेस के और बहुत अच्छा बोलते हैं, मैं उम्मीद करता हूँ आज भी अच्छा ही बोलेंगे। नासर साहब नमस्कार। नमस्कार। तो नासर साहब, क्या जो 2013 में वेव चल रही थी एंटी कांग्रेस, 1,73,000 करोड़ ये वो, क्या अब वो एंटी मोदी वेव शुरू हो गई है? सर जो पहले प्रो मोदी वेव थी, एंटी कांग्रेस वेव जो चल रही थी, क्या अब वो एंटी बीजेपी वेव आपको दिख रही है कहीं? जरा बताएंगे हमारे दर्शकों को, क्योंकि चुनाव अगले महीने हैं। एंटी मोदी की प्रो नहीं थी ना एंटी कांग्रेस, ये प्रोपेगेंडा था सीएजी का जो झूठ का रूमर बनाया गया। मैं उस दिन भी कहा था एक अन्ना हजारे नाम के और केजरीवाल साहब ने झूठा एक ऐसा 2G कोयला स्कीम, पता नहीं कौन कौन सा स्कीम इस देश के लिए खड़ा किया, इंडिया अगेंस्ट करप्शन के नाम से देश को बरगलाया गया, उसके तरफ से आरएसएस ने उसको बैटिंग दी, जो रामलीला मैदान में दुनिया ने देखा कैसा तमाशा हिंदुस्तान के सामने अन्ना हजारे, केजरीवाल और उनके साथियों ने खड़ा किया, उसका पूरा फायदा भारतीय जनता पार्टी ने उठाया, ये हिंदुस्तान ने देखा है। तो बोलते बाद में विनोद राय यही संजय निरुपम से माफी मांगते थे, ऐसा 2G घोटाले नाम का कोई चीज था नहीं, उसे 2G घोटाले के रूप में बदला गया, जो बाद में सबको क्लीन चिट मिल गया। आज वही लोग जो हम पे एलिगेशन लगाते थे आज किसी न किसी घोटाले के वजह से जेल में, और जिनके वो साथ देते थे आज उनके खिलाफ खड़ी है। वो आरएसएस कहाँ गई, वो भारतीय जनता पार्टी कहाँ गए, वो अन्ना हजारे कहाँ गए, आज केजरीवाल साहब कहाँ गए, तो तमाम देश ने देखा है। तो लोग मोदी के फेवर में नहीं थे, लोग झूठ के खिलाफ चले, लोग झूठ के साथ आज सच देख रहे हैं कि बेरोजगारों के पास रोजगार नहीं है, लोग सच देख रहे हैं कि सर पे ऊपर छत नहीं है, आज देख रहे हैं किसान सुसाइड कर रहे हैं, देख रहे हैं लोग कि किसान महाराष्ट्र से लेके दिल्ली से लेके साउथ इंडिया तक लोग परेशान है, हालात में गुजर रहे हैं, किसानों को दिल्ली में एंट्री बैन है। तो प्रो मोदी की बात नहीं है, लोग उनके काम के खिलाफ जाके उनके खिलाफ वोट करेंगे, और हिंदुस्तान को जिसने बनाया, जो हिंदुस्तान को नवाजा, हजारों हजारों कंपनियां भी ऐसे कंपनियों को लाने वाली इस इंडिया पार्ट टू को भगा के जो देश के लिए काम करी कांग्रेस, उसको वापिस लाने का काम हिंदुस्तान की आवाम, हिंदुस्तान की जनता करी। नाज़िर हुसैन साहब, आज जिस प्रकार से मोदी जी और बिल गेट्स का जो एक वार्तालाप, डायलॉग, डिलीवरी, दोनों आपस में डिस्कशन कर रहे थे, पूरे दुनिया और विश्व ने, पूरे देश ने देखा, उसमें मोदी जी ने हाइप किया कि नया भारत क्या है, नया भारत का बच्चा जब पैदा होता है, मोदी जी का कहना है कि वो आई बोलता है, माँ मम्मी को आई बोलते हैं और AI बोलता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, कि हमारे बच्चा और हमारे जो हमने जो ट्रांसफॉर्मेशन किए पूरे हिंदुस्तान का, भारत का,
कि बच्चे एआई बोलने लगे, छोटे छोटे बच्चे जो पैदा होते हैं मम्मी के साथ, तो ये एक विकसित भारत का उत्तम उदाहरण है। उन्होंने फिर दूसरा हाईलाइट कर दिया कि मैं जो जैकेट पहना हूं, जैकेट जो जैकेट मोदी जी ने पहना है वो जैकेट है रिसाइकल जैकेट, वो रिसाइकल्ड है, कपड़े से रिसाइकल्ड है, प्लास्टिक से रिसाइकल्ड है। वो जो क्लाइमेट चेंज के खिलाफ जो जंग पूरे दुनिया लड़ रहा है इस प्रकार इस समय, क्लाइमेट चेंज प्रोटेक्शन और स्टेप्स टुवर्ड्स क्लाइमेट चेंज को रिडक्शन करना, मदर अर्थ को प्रोटेक्ट करना, तो मोदी जी क्या इन दोनों चीजों में एक उत्तम उदाहरण पूरे देश भर दुनिया को दे रहे थे कि आप सिर्फ बात करते हैं, मोदी जी इंप्लीमेंट करते हैं, फिर वही मोदी जी गारंटी, मोदी गारंटी, मोदी गारंटी। नासिर हुसैन साहब देखिए, इनके बोलने की अंदाज अद्भुता है, इनकी अंदाज इतनी बेहतरीन है कि लोग उसमें फिदा हो जाते हैं। आई और आई, कोई आई हमारे हिंदुस्तान में बोलने कोई पहली बार नहीं है, हाँ मगर इन्होंने उसको बोलने का तरीका बदल दिया कि आर्टिफिशियल ये होता है और ये होता है, बोलने का तरीका अच्छा है। मगर यही टेक्नोलॉजी के खिलाफ ये भारतीय जनता पार्टी थी। जब राजीव गांधी कंप्यूटर लेके आ रहे थे तो यही भारतीय जनता पार्टी आरएसएस उनके खिलाफ खड़ी हो गई और देश में उनपे झूठे झूठे एलिगेशन लगा के किस तरह से राजीव गांधी को बदनाम किया गया। आज उसी योजनाओं का ये नाम गिना के अपने तारीफ करा रहे हैं, ये कोई बड़ी बात नहीं। रही जैकेट, तो हम तो बोलते हैं ये सूट बूट की सरकार है, ये जैकेट रिसाइकल की है या नहीं है ये मोदी जी को मालूम है, मगर दिन में चार चार आठ आठ दस दस कपड़ा बदलने वाले कितनी रिसाइकलिंग करते होंगे ये तो देश ही जानता होगा। हर चंद मिनट पे कपड़ा बदलते हैं, हर चंद मिनट पे उनकी अंदाज बदल जाती है, रोजगारों के लिए कुछ बात नहीं। तो इसमें वो अगर बोलते हम नौजवानों को क्या देने वाले हैं तो उसमें बेहतरीन बात निकलती है। आज एक डेटा मिलता है, अनएम्प्लॉयमेंट पढ़े लिखे बच्चे 83% बेरोजगार है। उसके ऊपर अगर बिल गेट्स से बात कर रहे होते कि आप इतने परसेंट लोगों को जॉब देंगे, सिर्फ अपनी तारीफ करना, अपने बारे में बताना ये कोई बड़ी बात नहीं है। आप हिंदुस्तान के मुस्तकबिल को कैसे बदलेंगे वो बात देश के लोग सुने, उस पे लोग बताएं तो ज्यादा बेहतर होता है। बिल गेट्स से वो कौन सी चर्चा कर रही है, जैकेट है आपके कपड़ा इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। आप बोलते कंक्रीट के जंगल को हिंदुस्तान बना दिया, आप बोलते पर्यावरण बदल देंगे, आप देख लीजिए हर गांव को शहरीकरण में बदला जा रहा है, गांव शहर बनता चला जा रहा है, लोगों का जंगल काट दिया जा रहा है, जंगल तो कैसे पर्यावरण बनेगा। सिर्फ चंद पूंजीपतियों के लिए सारे रूल रेगुलेशन बदल दिए जाते हैं, जंगल काट के उनके लिए इमारतों की इमारतें बन जाते हैं, एयरपोर्ट चंद दिनों के। I think we've lost him. पूंजीपतियों के लिए सरकार है। जामनगर बताइए ना, एक शादी के लिए 10 दिन के लिए इंटरनेशनल एयरपोर्ट, और जो करोड़ों रुपए के नाम से एयरपोर्ट बनाया गया कुशीनगर, वहां आज जानवर घूम रहे हैं, वहां से फ्लाइटें बंद हो गए। ये करप्शन नहीं है तो क्या है, ये चारों तरफ इनके झूठ है, कहीं कुछ दिख नहीं रहा। आप कुशीनगर आपके सामने ही है, आप एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ऐसे ना जाने कितने एयरपोर्ट होंगे, सिर्फ रिबन फीता चर्चा होता है, कटता है, लोगों में चर्चाओं का विषय होता है, मगर जमीन पे जब देखते हैं तो सब पे ताले लग जाते हैं। सिर्फ ये पूंजीपतियों के लिए काम हो रहा है, कोई पर्यावरण के लिए काम नहीं हो रहा है। गरीबों के बच्चे आज भी गरीबी के दलदल में तपते चले गए, अमीर अमीर बनते जा रहे हैं, गरीब वही रह गया, किसान वही रह गया। तो अभी इनकम टैक्स का एक और आप देखेंगे, चंद दिनों की बात है, अभी इलेक्शन आने वाला है, लोग सोच समझ के अपने वोटों का इस्तेमाल करेंगे और इनकम टैक्स का नोटिस सरकार बेहतर है या नहीं। नासिर साहब, कांग्रेस को इनकम टैक्स का एक और नोटिस आया, पेनल्टी का 1800 करोड़ का, सॉरी अब तो 1800 करोड़, सर पहले अकाउंट बंद कर दिए, अब 1780 करोड़ का नोटिस दे दिया। आप देखिए कब से कब कितने का उन्होंने भेजा है नोटिस जी, 2014 में कितना भेजा, 293 में, पता नहीं। ये सरकार है, ऐसी सरकार होती है, 53 करोड़, 2016-17 के लिए 81 करोड़, 2017-18 के लिए 178 करोड़, 2018-19 के लिए 918 करोड़, 2019-20 490 करोड़, टोटल 1823 करोड़ का उन्होंने हम पे क्लेम कर दिया, जो हमारे अकाउंट को फ्रीज कर दिया, जो हम इलेक्शन लड़ नहीं पा रहे,
हम अपने लोग कैंडिडेट के ऊपर एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे, चुनाव को हम तैयारियां बेहतर, ये तो लोकतंत्र को फ्रीज किया जा रहा है ताकि कोई फ्री फेयर इलेक्शन हिंदुस्तान में हो ही ना सके। जो आवाज उठाए वो जेल के सलाखों में या तो भारतीय जनता पार्टी के साथ होगा। आप देखिए ना, जिसके खिलाफ ईडी की बात चलती है वो भारतीय जनता पार्टी, एग्जाम्पल देता हूँ प्रफुल्ल पटेल साहब, देखिए कितने इनके ऊपर एलिगेशन था, आज उनपे क्लोजर रिपोर्ट लगा दिया गया, उनको क्लीन चिट दे दिया गया, हसन मुश्रीफ को क्लीन चिट देने का काम किया जाएगा कुछ दिनों में, छगन भुजबल साहब को यही हाल होगा, यही अजीत पवार, सबसे बड़ी बात हमारे महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री के खिलाफ कितने चार्जेस थे, एक नाथ शिंदे वो उनके साथ सी है। तो तमाम चीजें दूसरों के लिए कानून दूसरी है, ओपोजिशन के लिए कानून दूसरी है, कानून का कोई महत्व नहीं रह गया है। एक आदमी सरकार को लोकतंत्र खत्म करके लोकशाही की तरफ जा रहा है, बादशाहत कायम हो रही है, एक तरफ बादशाह आ रहे हैं दूसरी तरफ इस इंडिया कंपनी आ रही। तो याद रखिए, जब जब सत्ता परिवर्तन होगा तो कांग्रेस जैसी पार्टी जो जो आए दिन आंदोलन से निकली है, हम आंदोलन करना चाहते हैं, हम क्रांतिकारी लोग हैं, बार बार कहते हैं, हम फिर से सबको पे क्रांति लाएंगे। और सेकेंड आजादी की लड़ाई है, ये आसान लड़ाई नहीं है, टीवी के अंदर हो सकता है, स्क्रीन के ऊपर सब बेहतर होगा, मगर जमीन के अंदर आज भी सड़कों पे आप देखे, मैदान पे आज देखे, लोग बद से बदतर जिंदगी जी रहे। जयराम रमेश साहब ने बोला है कि ये टैक्स टेररिज्म है, सर जयराम रमेश जी ने कहा है कि दिस इज टैक्स टेररिज्म एंड इट हैज टू स्टॉप। टेररिज्म अटैक है ना सर, ये टेररिज्म अटैक किसी को तो बोलते हैं जब लोकतंत्र के ऊपर ये हमला कैसे हो जी। आज एक तरफ बिलियनर इलेक्शन के अंदर है, एक तरफ सादा इंसान जो बिल्कुल मुफलसी के आलम में है, वो कैसे मुकाबला करेगा। हम फिर हमारे दौर में आप देखिए, एक चाय वाला भी चुनाव लड़ सकता था और वो देश का प्रधानमंत्री बन सकता, पर आज के तारीख में क्या ये मुमकिन है कि वो इलेक्शन लड़ सके? मुमकिन नहीं है। बजाज भाई, प्रदीप भाई, यकीन करिए बहुत ही कठिन रास्ता है, बहुत ही गहराइयों की रास्ता है, बड़ी गहराई सोचने की बात है, किस तरह से ये चुनाव लड़ा जाए, किस तरह से हम लोगों की आवाज उठाए। जब आप आवाज उठाते हैं तो आपकी आवाज को बंद कर दिया जा रहा है, इलेक्शन लड़ने से आपको रोक दिया जा रहा है, या तो जेल के सलाखों में भेज दिया जाए, किस तरह से फेयर एंड फेयर इलेक्शन होगा। आम आदमी गुलामों की तरह जिंदगी जीने लगेगा, वो गुलाम बन के रह जाएगा, ऐसे बादशाहत को वो कायम कर देंगे कि लोग आवाज नहीं उठाएंगे। आर्टिकल 14 पे हमला होता है, आर्टिकल 19 पे हमला होता है, हिंदुस्तान देख रही है। नाजर साहब, यूएस ने ऑब्जेक्शन उठाया, यूएस ने ऑब्जेक्शन उठाया एंड यूएस ने रिटरेट किया। दूसरी बात उन्होंने कहा कि हम जो कह रहे हैं उसमें कायम है कि लेवल प्लेइंग फील्ड होना चाहिए, देश इंडिया डेमोक्रेसी है और डेमोक्रेसी में लेवल प्लेइंग फील्ड होना चाहिए। यूएस ने आवाज उठाया कि आप इलेक्शन से पहले जिस प्रकार से कांग्रेस के बैंक अकाउंट्स को फ्रीज कर रहे हो, केजरीवाल को चीफ मिनिस्टर को जेल में डाल दिया है, बोले कि ये लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है लोकतंत्र के लिए, ये लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है ये। तो यूएस जैसे, उससे पहले जर्मनी ने केजरीवाल जी के, तो फेयर एंड फ्री जो आप कह रहे, मल्लिकार्जुन खड़गे साहब बार बार बोले देयर इज नो लेवल प्लेइंग फील्ड, राहुल गांधी जी हाईलाइट कर रहे कि बैंक अकाउंट हमारे फ्रीज करें, चुनाव कैसे लड़ेंगे, ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस नहीं हो पा रहे। और उसके बाद जो बजाज साहब कह रहे कि आज भी लगातार नोटिस पे नोटिस, तो ये लोकतंत्र खतरे में है, लोकतंत्र खतरे में। बार बार राहुल गांधी जी हर मंच पर कर रहे थे देश विदेश, तो क्या आज पूरा दुनिया इस चीज को देख रहे कि इंडियन डेमोक्रेसी द पिलर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन हैव बीन शेकन, तो यू आर फाइटिंग टू सेव द कॉन्स्टिट्यूशन, सेव डेमोक्रेसी। मैं यहाँ थोड़ा डिसएग्री करता हूँ कि यूनाइटेड नेशन हो या जर्मनी हो या यूएस हो, हमारे इंटरनल पॉलिसी में उन्हें बोलने का राइट नहीं होना चाहिए। ये हमारा लोकतांत्रिक हिस्सा है, हम अपने लोकतांत्रिक हिस्सा से हम उसे फाइट कर सकते हैं। बाहरी ताकतों को हमारे इंटरनल पॉलिटिक्स में घुसने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हम सक्षम है, हम न्याय यात्रा के थ्रू हमने भारत के लोगों को जगाने का काम। बीजेपी हमारी डार्क ओपोजिशन हमारी दुश्मन नहीं है कि हम बाहरी ताकतों से उनके खिलाफ हम आवाज उठाएं। हम पूरी तरीके से सर
I think we lost him again. I think we lost him again. That is a very fair stand that he's taken. But the point is, that has been the Congress's stand from day one. Yes, sir. That no country has the right to interfere in the internal affairs of India. And I'm very, very happy that Mr. Nasir Hussain decided to, you know, make it public and say that, hey, listen, as far as the United Nations, the United States or Germany is concerned, हमारे इंटरनल अफेयर्स में इन आंतरिक मामले में आप कृपा करके दखल अंदाजी ना करें जो बीजेपी से हम लोग निमट लेंगे विच इज एब्सोल्युटली क्वाइट ऑलराइट बट द ओनली थिंग इज व्हाटएवर दे से ओवर हियर प्रदीप जी जैसे नासर साहब अभी बोल रहे थे कि भाई जो जो स्कीम्स हैं मोदी साहब की अच्छी स्कीम है लेकिन क्या वो असल में लोगों तक पहुंची हैं जब तक ये बात जो आपने पहले बात शुरू करी है मेरा और आपका डिस्कशन हो रहा था ये बात जब तक हर एक के कान तक नहीं पहुंचेगी So how will the Congress fight? That's my thing. I mean, have they succeeded so far in doing it? I don't know. I mean, up tak, sir, if you see, Jodo Yatra hua, East to West hua, and we were discussing that ye East to West jo yatra hai, these are the seats where the Congress will have to score. Chahe wo Uttar Pradesh ho, Madhya Pradesh ho, Gujarat ho, Maharashtra ho, yahan par Congress ko apna, you know, taakat dikha ke, they have to convert those into victories. And if they are able to do, अभी राहुल गांधी जी ने पॉलिसीज एकदम क्लियर कट किया कि बेरोजगारी है आपका पहला नौकरी पक्का हम लोग बेरोजगारी पूरे खत्म कर देंगे 30 लाख जो बैकलॉग है वो पूरा क्लियर कर देंगे उसका बेरोजगारी रोजगार का गारंटी यू नो पहली नौकरी पक्की पेपर लीक पे गारंटी सोशल वुमन एम्पावरमेंट में दिस इज एक्चुअली अ लैंडमार्क जिस प्रकार से राहुल गांधी ने कहा कि 50% of women job reservations where government jobs are concerned, central government jobs are concerned. Now that is a revolutionary stand. Aap dekho, you are talking mahila hak ke baare mein. Modi ji 33% ke baat ke, nari shakti vandan adhiniyam. Magar yahan Rahul Gandhi ji ne kaha ki main aapko guarantee deta hoon ki 50% woman reservation वुमन जो लेडीज है उनको नौकरी मिलेगा मिलेगी दे विल गेट एम्प्लॉयमेंट वेयर सेंटर इज कंसर्न द गवर्नमेंट जॉब्स आर कंसर्न नाउ दैट कुड बी अ गेम चेंजर आई एम टेलिंग यू सर ये पहले इतने खुलेआम और ताकत और शक्ति और इस चीज के साथ दोहरा दिया उसने कि वी विल प्रोवाइड वुमन एम्पावरमेंट नाउ दैट इज अनबीटेबल नारी शक्ति वंदन अधिनियम नारी शक्ति वंदन अधिनियम तो 33% है ये तो 50% उसने लेकिन प्रदीप जी वो 33% तो पता नहीं 7-8 साल के बाद आएगा एग्जैक्टली वो ये तो अभी है यस यस राहुल गांधी जी जो बोल रहे हैं वो तो कहते हैं भाई हम तो अभी दे रहे हैं ये तो 9 साल के बाद देंगे और जो महालक्ष्मी स्कीम है महालक्ष्मी स्कीम जो महिला है महिला को 8 to 10,000 I think we got Nasir sahab back जी Nasir sahab Nasir sahab, आप बोल रहे थे and you have and I am so happy. Fantastic. Very frankly speaking, you deserve a lot of praise, all the praise in the world. जो आपने कांग्रेस की पोजीशन दोहराई है, जो शुरू से आज तक हमारी पोजीशन थी इस देश की कि बाहरी ताकतों को कोई हक नहीं है हिंदुस्तान के आंतरिक मामले में कुछ कहने की, हम आपस में निपट लेंगे, which is fantastic by the way, really and truly fantastic. लेकिन सर अब आप ये बताएं अब आगे क्या, क्योंकि आपने जो मुद्दे उठाए ना सर वो जबरदस्त हैं. आई एम बीइंग वेरी फ्रैंक विद यू, दीज आर द रियल इश्यूज, ये असली विषय ये हैं देश के. लेकिन क्या ये उन लोगों तक पहुंच रहे हैं जो आपके वोटर हैं? ना सर साहब, नहीं, वोटर तक और देश के आवाम तक मैसेज पहुंच रहा है कि हमें मैंने कहा चुनाव बेसिक मुद्दों पर होना चाहिए कि उनकी जरूरत क्या है, उनकी जरूरतमंद क्या है, उनको चाहिए क्या, उनको सुरक्षा चाहिए, घर चाहिए, नौकरी चाहिए, साफ पानी चाहिए, और उनको क्या चाहिए, अच्छे सड़कें चाहिए, यही तमाम चीजें, उनकी रोजगार, जो रोजमर्रा की चीजें हैं देश के आवाम को उसे चाहिए. पर आज की मुद्दा क्या है, लोग मैंने कहा ना 83% डेटा आ रहा है, 83% पढ़े लिखे बच्चे बेरोजगार है, तो उनको हम पक्की नौकरी का वादा करते हैं, उन्हें पक्की नौकरी मिलना चाहिए, 5,000 करोड़ हम लोग स्टार्टअप के लिए रख रहे हैं, उनको जॉब जगह बिजनेस करना चाहे उन्हें स्टार्टअप के लिए 5,000 करोड़ का हमारा योजना है, हम महिलाओं के लिए
जब तक उनको उनकी सुरक्षा की बात कर रहे हैं, उनको बराबरी का हक मिलना चाहिए, उन्हें सक्षम बनाया जाए, महिलाओं को मिलना चाहिए, किसानों को मिलना चाहिए, उनको उनके अनाज पे MSP मिले, उनको सही दाम मिले, उनको खेती की सही टेक्निक मिले, उनको सही पानी मिले, बिजली मिले, इन्हीं चीजों पे हम इन्हीं मुद्दों के साथ हम चुनाव लड़ रहे हैं। उनकी चुनाव लड़ने का तरीका क्या है, हिंदू मुस्लिम कश्मीर, इसके अलावा कोई मुद्दा ही नहीं है, एक कौम पे ऐसे हमला करना है। आज मैं कंगना रनौत जी का भाषण सुन रहा था, उनके पास बोलने के लिए कुछ भी नहीं, सिर्फ मैं हिमाचल की लड़की हूँ, मैं हिमाचल की बेटी, आप देने वाले क्या है उस पर बात नहीं कर रहे, आप क्या दे सकते हैं हिमाचल को, कैसे बदल सकते हैं, आपका विजन क्या है वो नहीं बता रहे, सिर्फ आप अपनी तारीफ, जैसे मोदी जी आते हैं अपनी तारीफ करते हैं, वो अपनी तारीफ कर, हिंदुस्तान के आवाम को अपनी तारीफ पसंद नहीं है, हिंदुस्तान के आवाम को वो चाहिए जो उनको चाहिए, उनको वो चाहिए जो उनके मुस्तकबिल को। बट नासिर साहब यू आर वेरी अनफेयर, बट नासिर साहब यू ये क्योंकि आपने ये बात उठाई है इसलिए मैं बोल रहा हूँ, आई डिडंट वांट टू टेक दिस अप, you have been very unfair to Supriya Srinath ji, let's be very clear, she has apologized, she has withdrawn that comment, और महाराजगंज से आपने उनका नाम चेंज कर दिया, ये क्या है यार, come on यार। आपने एक अहम मुद्दा उठाया है, सुप्रिया सिन्हा जी ने कई बार आके बोला ये हमारी गलती नहीं है, किसी ने उनके अकाउंट को हैक किया या उनके किसी चलाने वालों ने वो ऐसी बदतमीजी की, उसके खिलाफ पुलिस कंप्लेन हो गया जी। पर यही उर्मिला मंजरेकर जी के लिए कंगना रनौत जी ने कौन सी अच्छी बात कही थी, उनके ऊपर क्या एक्शन हुआ आप बताइए, यही शशि थरूर जी के मिसेज के लिए कौन से अल्फाजों से नरेंद्र मोदी साहब ने कहा था, 18 करोड़ की गर्लफ्रेंड ऐसे आवाजों से उठाया, 50 करोड़ की सर, 32 करोड़ भूल गया, यही बताइए सोनिया गांधी जी के लिए कौन से अल्फाज के लिए गिरिराज सिंह ने बोला था, घोड़ी चमड़ी, ये सब अल्फाज थे, तो उन सब चीजों के लिए क्या मैं उन्हें एक्सेप्ट कर लिया कि किसी जानने वाले से हुआ उसके खिलाफ FIR कर दिया, इससे ज्यादा आप नहीं कर सकते। पर आपके पास भारतीय जनता पार्टी ने उर्मिला मंजरेकर के खिलाफ बोलने वाली कंगना रनौत उनको तो टिकट दे दिया, गिरिराज सिंह महिला गोरी चमड़ी सोनिया गांधी जी को बोलने वाली उनको मिनिस्टर बना दिया, देश के प्रधानमंत्री के अल्फाज सुनिए 18 करोड़ की गर्लफ्रेंड, ऐसे अल्फाजों से नवाजने वाले भारतीय जनता पार्टी का कोई राइट ही नहीं है महिलाओं पे, जो महिलाओं को, तो आपने सुप्रिया जी को टिकट क्यों नहीं दिया, कौन सा हक है, ओहो सर, जो RSS कहती थी, RSS ही है ना इनकी पैरेंट बॉडी, RSS क्या कहती है महिलाओं की, कहती है भाई ये सिर्फ बच्चा पैदा करने की मशीन है, यही कहती थी ना RSS, RSS ने कभी चीफ क्यों नहीं बना उनके यहाँ, कभी RSS के अंदर महिलाओं को जगह क्यों नहीं मिला, क्यों नहीं RSS ने उन्हें स्पेस दिया, ये महिलाओं को बोलने का इनके पास कोई राइट नहीं है, तो इस पे वो खामोश रहे, जब जब आप हमारी तरफ एक उंगली करोगे तो चार उंगली आपकी तरफ, तो फिर सर आपने सुप्रिया जी की टिकट क्यों काट दी, अब आपको ऐसा लग रहा है कि उन्होंने टिकट काट दी, वो हमारे नेशनल लीडर है आज के, हमारे नेशनल पैनलिस्ट है, हमारी नेशनल चेयरपर्सन है मीडिया की, उनकी पूरी देश की जिम्मेदारी है, पूरे देश के अंदर कांग्रेस को मजबूत का, तो ये भारतीय जनता पार्टी का प्रोपेगेंडा है कि उनको, आप बताइए उनके यहाँ कोई चुनाव लड़ नहीं रहा है, वो हम पे एलिगेशन लगा रहे, अरे हमारे यहाँ तो सभी चुनाव लड़ने को तैयार है, छोटा कार्यकर्ता हो बड़ा कार्यकर्ता हो, जिसको भी टिकट पार्टी दे रही हो, हमारे यहाँ चेहरे की लड़ाई नहीं है, हमारे यहाँ लड़ाई है तो पंजे की है, कांग्रेस की सिंबल की है, हमारे यहाँ सिंबल ही हमारा फेस है, हम उसी पे चुनाव लड़ेंगे, हमारे लिए कोई सुप्रिया सिन्हा जी हो चाहे कितने बड़े लीडर हो ये मायने नहीं रखता है, हमारे यहाँ कांग्रेस का कार्यकर्ता कौन है, कांग्रेस के हाथ हाथों में किसका झंडा है, कांग्रेस का झंडा जिसके हाथों में पूरे देश के लोग उसके पीछे चल पड़ेंगे, कोई भी चुनाव जब भी होता है, कोई भी कार्यकर्ता जब भी ना, वो छोटा ही कार्यकर्ता होता है, वो धीरे धीरे बड़ा होता है, तो आज जो कार्यकर्ता जहां लड़ा वो सक्षम है, मुझे होप है कि वो जीत के आएंगे। नासिर साहब, अच्छा अब ये एक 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 फिलोसॉफिकल सवाल पूछ रहा हूँ आपसे सर, एक पर्सनल सवाल पूछ रहा हूँ मैं, आपका व्यू जानना चाहता हूँ इस पर, आपका खुद का व्यू मैं इस पर जानना चाहता हूँ जेन्युइनली, बिकॉज आई हैव नेवर बीन एबल टू फिगर दिस आउट, ये फिल्म स्टार जो होते हैं ये जीत क्यों जाते हैं सर, जहां से भी आप फिल्म स्टार को खड़ा कर दीजिए, धर्मेंद्र हो गए अपने, हेमा मालिनी जी हो गई, विनोद खन्ना जी हो गए, और कौन, गोविंदा गोविंदा जी हो गए,
ये सब लोग जीत कैसे जाते हैं सर, ये बताओ जरा। मतलब क्या है, हर एक को मालूम है कि ये बंदा हमारे लिए कुछ करने वाला नहीं है। साउथ की बात अलग है, तमिलनाडु में, केरल में, आंध्र प्रदेश में, कर्नाटक में लोगों ने असल में काम किया है, वी हैव सीन इट, दे हैव वर्क्ड। बट हियर इन बॉलीवुड, बॉलीवुड के स्टार्स जो हैं सबको मालूम है कि ये कॉन्स्टिट्यूएंसी में वापस आने वाले नहीं है, फिर भी वोट देते हैं उनको। ना सर साहब बताएं प्लीज। नहीं नहीं, क्यों जीतने का इनका है मुझे नहीं मालूम क्यों जीत जाते हैं, और मैं तो कहता हूँ जीतना चाहिए नहीं जीतना चाहिए आवाम जान फैसला लेना चाहिए। जी जरूर, बट ऐसा नहीं कि जितने फिल्म स्टार चुनाव में जा रहे हैं वो सक्षम नहीं हो गए, वो काम नहीं कर, ये एक अलग विषय है कि वो चुनाव लड़ने के बाद वो अपने आवाम के लिए कितना इंसाफ करते हैं, उनके लिए वो कितना काम करते हैं, चाहे संसद में आते हैं तो उनके लिए कितनी आवाज उठाते हैं। ये देश की आवाम है, देश की आवाम इस पे फैसला ले कि वो उनके लिए बेहतर है या नहीं है। मेरे हिसाब से अगर बेहतर है तभी वोट दे, अगर बेहतर नहीं तो उनको रिजेक्ट करें। मैं उस पे इससे ज्यादा कुछ बोल नहीं सकता हूँ क्योंकि फिल्म स्टार आज की तारीख में, क्योंकि उन्हें हिंदुस्तान की आवाम उन्हें अपना आइडियल समझ लेती है, वो लगता है कि जिस तरह वो फिल्मों में चमक है, धमक है, वो सोचते हैं सब कुछ चंद दिनों में तब्दील हो जाता है, 3 घंटे की फिल्मों में या 2 घंटे की फिल्मों में सब कुछ बेहतर हो जाता है, शायद वो जमीन पे आके उनको वैसा ही माहौल बना देंगे, वैसा ही कॉन्स्टिट्यूएंसी को बदल देंगे, वैसे ही असेंबली बदल देंगे, पर ऐसा नेचुरल चीजों में नहीं होता है। ये फिल्मी पर्दा अलग है। नासिर हुसैन साहब, आज 600 लॉयर्स, 600 वकील, सुप्रीम कोर्ट के वकील, 600 लोग, 600 लॉयर्स ने पिटिशन किया है सुप्रीम कोर्ट, एंड दे हैव एड्रेस्ड अ लेटर टू चीफ जस्टिस चंद्रचूड़। बोले कि जब भी पॉलिटिकल केसेस होता है, पॉलिटिकल केसेस आता है सुप्रीम कोर्ट में, तो सुप्रीम कोर्ट को बदनाम करने के लिए एक जबरदस्त प्रेशराइज्ड टैक्टिक्स, जुडिशियरी, इंटिमिडेटिंग जुडिशियरी टू इन्फ्लुएंस जुडिशियल प्रोसेस, डिफेम द कोर्ट्स, डेमोक्रेटिक फैब्रिक को डिस्ट्रॉय करने के लिए, स्पेशली जब ऑपोजिशन के पॉलिटिकल केसेस सुप्रीम कोर्ट में आता है, उनके फेवर में हो गया तो ठीक है, नहीं हुए तो जुडिशियरी को बदनाम करो। तो 600 लॉयर्स लेड बाय हरीश साल्वे ने लेटर लिखा है, पेटिशन किया है चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ को कि कुछ ताकतें देश के जुडिशियल इंटीग्रिटी को खत्म करना चाहती है, दे वांट टू डिस्ट्रॉय द जुडिशियल इंटीग्रिटी ऑफ दिस कंट्री एंड गिव अ बैड नेम टू फॉर द एंटायर जुडिशियल प्रोसेस। तो क्या ये एक टारगेट है कांग्रेस एंड ऑपोजिशन को कि आपके साथ अच्छा केसेस फेवर हुआ तो ठीक है सुप्रीम कोर्ट, नहीं तो कोर्ट को बदनाम करो, आप इसको कैसे देखते हो? ये कौन लोग हैं पहले आप ये देखिए, इनके बैकग्राउंड को देखिए। लेड बाय हरीश साल्वे। मैं हरीश साल्वे को आप जानते नहीं है, किसके लिए बैटिंग करते हैं? महेश जेठमलानी। नहीं, ये लोग कौन लोग हैं? मैं आपको क्यों बोले, इनका बैकग्राउंड चेक करिए, ये कौन लोग हैं? दिन के उजालों में कोर्ट की चोला ओढ़ते हैं, रात के अंधेरे में भारतीय जनता पार्टी का पट्टा पहनते हैं, ऐसे लोगों को हम क्यों जवाब दें और क्यों जी कर? ये हम अपनी बात को सुप्रीम कोर्ट में रखना गैरकानूनी है या कोर्ट को बदनाम करना है? अरे ईवीएम के सबसे ज्यादा, ईवीएम को किसी ने बदनाम किया तो भारतीय जनता पार्टी ने किया, ईवीएम की सबसे ज्यादा लड़ाई लड़ी कोर्ट में तो अलारकिश अडवाणी जी ने लड़ा, हमने हर मुद्दे कोर्ट में सबसे ज्यादा कोई गए तो भारतीय जनता पार्टी, हम अपनी इंसाफ मांगने सुप्रीम कोर्ट नहीं जाएंगे। हम पूछना चाहते हैं, हिंदुस्तान की अदालत में जाना हमारा हक है, हम हिंदुस्तान की अदालत में जाते हैं और क्रिटिसिज्म करना भी हमारा हक है, हमारा संविधान ने कहा है कि कोर्ट के फैसले पे हम चर्चा नहीं कर सकते, कोर्ट के फैसले पे हम बात नहीं कर सकते। संविधान ने कब हमें मना किया? संविधान ने हमें राइट दिया है कि हम कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से उनसे बात करें, हम कॉन्स्टिट्यूशन के क्रिटिसाइज करें, हम हिंदुस्तान के सुप्रीम कोर्ट हो, अपेक्स कोर्ट हो, लोअर कोर्ट हो, हाई कोर्ट, हम रिव्यू पिटीशन क्यों डालते हैं? हम क्यों लोअर कोर्ट के रिव्यू पिटीशन, हाई कोर्ट जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट जाते हैं? जी उनकी अपनी आवाज को उठा कि क्या हम बाहरी ताकतों से मदद मांगने जाएंगे? हम हिंदुस्तान की अदालत की, हिंदुस्तान की अदालत, हिंदुस्तान की लड़ाई हिंदुस्तान की अदालत में ही लड़े। ये भारतीय जनता पार्टी की चोला ओढ़ के जो एडवोकेट घूम रहे उनको शर्म आनी चाहिए ऐसी बात करने से। तो मुझे ऐसा लगता है नासिर साहब,
जी बातों के जवाब खुद दे दिया कि रात के अंधेरे में वो कहाँ होते हैं और दिन के उजालों में कहाँ होते हैं। सर आजकल रात के अंधेरों में वहां जाने की जरूरत नहीं है, सुबह भी वही सूरत हाल है आजकल। यहाँ पर सामने से जवाब आ गया है, वैसे उन्होंने ये कहा है कि क्योंकि कोई चार ऐसे फैसले आए सुप्रीम कोर्ट के जिससे बहुत लोगों की हालत खराब हो गई है। एक बिल्किस बानो वाला केस, एक अपना चंडीगढ़ का जो केस था वो, इलेक्ट्रोल बॉन्ड का तो केस है ही, और तीसरा एक और था सर प्रदीप जी, और एक था ये, देखो थ्री केसेस, थ्री मेजर केसेस इन विच द सुप्रीम कोर्ट गेव रूलिंग्स विच वर टोटली अगेंस्ट द एस्टैब्लिशमेंट, जिसकी वजह से फोर मेजर केसेस, जिसकी वजह से अभी लोगों की हालत खराब हो गई है। इसकी वजह से ये 600 लोगों ने साइन करके भेज दिया है वहाँ पे, मुझे बड़ा अजीब लग रहा है सर, वेरी फ्रेंकली स्पीकिंग। मैं कहता हूँ आपने बिल्किस बानो का चर्चा किया, क्या बिल्किस बानो के साथ जो नाइंसाफी हुई, किसी इंसान के दिल में अगर थोड़ा भी हमदर्दी होगा तो क्या उस कातिल, उस हथियारों के साथ खड़ा होगा? भारतीय जनता पार्टी को खुद से सोचना चाहिए, जो ब्रिटिश बानों के साथ हुआ, जो महिला के साथ नाइंसाफी हुई, जिसके साथ बलात्कार हो रहा, उसके सामने उसके बच्चों को मार डाला जा रहा, एक गैंग रेप हो रहा, ऐसे लोगों के साथ वो कैसे खड़ा हो सकते हैं? आप बताइए, ऐसे लोगों के खिलाफ हम अगर आवाज उठाते थे, ये देश के साथ है, ये देश के न्याय व्यवस्था के साथ है, हम बिल्किस बानो के हथियारों, उनके बच्चों के हथियारों को कत्ल करने वालों के खिलाफ है, हम बिल्किस बानो के इसलिए हम साथ थे। तो इसको लेके हरीश सालवे को अगर हमदर्द हो रहा है तो वो पेशरी के लोग हैं, उन्हें नहीं मालूम कि महिलाओं की इज्जत क्या होती है, उन्हें नहीं मालूम कि महिलाओं के यहाँ पूजा होती है, उन्हें नहीं मालूम महिलाओं के यहाँ पैर धोते हैं, दुर्गा के रूप में पूजते हैं, कभी काली माँ के रूप में पूजते हैं, कभी सरस्वती माँ के पूजते हैं। तो हम इस महिलाओं को इस आस्था से देखते हैं कि इनके लिए महिलाएं एक आइटम है, ये आइटम की तरह से देखते हैं, हम महिलाओं के रूप में दुर्गा देखते हैं, हम महिलाओं के रूप में सरस्वती माँ देखते हैं, लक्ष्मी माँ देखते हैं, काली माँ देखते हैं, हम ऐसे लोगों को देखते हैं, पर इन्हें महिलाओं के लिए कोई पड़ी नहीं है। नासिर हुसैन साहब, मुख्तार अंसारी का मौत, उसमें कांग्रेस के जो यूपी के लीडर्स है, योगी आदित्यनाथ का आलोचना करना शुरू कर दिया है कि देयर इज नो रूल ऑफ लॉ, देयर इज लॉ एंड ऑर्डर नहीं है, ये कस्टोडियल डेथ है। ओवैसी साहब ने कहा कि रूल ऑफ लॉ नहीं है, रूल ऑफ गन चल रहा है, रूल ऑफ गन इन उत्तर प्रदेश। अखिलेश यादव जो आपके घटक दल के अलायंस पार्टनर है, उन्होंने कहा योगी आदित्यनाथ सरकार को सत्ते में रहने का कोई अधिकार नहीं है, बिकॉज लॉ एंड ऑर्डर कोलैप्स हो गए, ये तो कस्टोडियल डेथ है। तो क्या मुख्तार अंसारी डॉन थे? डॉन कुछ जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो भी आ रहा है, इनिशियल रिपोर्ट है कि हार्ट अटैक से मरा हुआ है, पर इस प्रकार से योगी आदित्यनाथ सरकार को कटघरे में खड़ा करना, उन पर आलोचना करना कहां तक ठीक है? मेरा कहना है कि वो एक कातिल तो थे, एक डॉन तो थे, एक माफिया तो थे, हमने हिंदुस्तान की अदालत ने इस पे मुहर लगा दी, तो ये अब डिबेट का मुद्दा ही नहीं है कि वो सही आदमी थे। हाँ, ये मौत कैसे हुई, ये जांच का बुजुर्ग है, इस पे जांच होनी चाहिए, एसआईटी हो चाहे कोई भी जांच कमेटी बननी चाहिए, जुडिशियली कस्टडी के अंदर मरना छोटी बात नहीं है, ये हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन और हिंदुस्तान के आईन के खिलाफ हो जाएगा कि आप जेल के अंदर किसी को मार डाले, जेल के जस्टिस न्याय न, तो अदालतों की काम ही खत्म हो जाएगा, फिर अदालतों के दरवाजे बंद हो जाएंगे, कॉन्स्टिट्यूशन खत्म हो जाएगा, फिर किस, मैं कहता हूँ मुझे नहीं पता कि उनकी हार्ट अटैक से मौत हुई, जहर से हुई, ये तो जांच के बाद ही पता चलेगा, मगर मैं कहता हूँ अगर जांच में अगर ये सच पाया जाता है तो ये बहुत सोचने वाली चीज है कि कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ ये काम हो रहा है, आईन को तोड़ा जा रहा है, बाबा साहब अम्बेडकर के कानून को खत्म किया जा रहा है, बाबा साहब अम्बेडकर के आईन को मिटाने का काम किया जा रहा है, तो ये मैं बेहतर नहीं समझता हूँ। जुडिशियली कस्टडी में मौत होना बहुत ही निंदनीय है, उसकी जांच होनी चाहिए और जांच का विषय भी, तो मैं नहीं कहता हूँ कि वो शरीफ थे, उन्होंने गुनाह किया है, उस गुनाहों का वो सजा काट भी रहे थे, उनके साथ उनके गुनाह के साथ कोई भी नहीं है, मगर अगर गलत तरीके से मारा गया है तो उसके खिलाफ हम जरूर। जी दुरुस्त बात, राइट, थैंक यू सो मच सर। नासिर साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमसे बात करने के लिए, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया, नमस्कार, नमस्कार, थैंक यू। So which was the fourth judgment? I can't seem to...
I'm still trying to figure it out. There was the Bilkis Banu Jatna. But even if there were three, it was fantastic. All those 11 were sent back. The Chandigarh mayoral election, the Supreme Court actually ordered a recount right in front of its own eyes. And the third one, of course, is the electoral bond case. There was one more, which is quite significant. And that electoral bond case only, the pulling up the SBI, say that you have to follow us and declare it by tomorrow, giving them the time, the time frame within which they have to submit those details. Yes. That was again a very kind of Supreme Court asserting itself where protection of the democracy and constitution is concerned. Gee. It has risen to the occasion. That's right. Yes. Now the only thing is that as far as the वकीलों ने जो लिखा है yes, sir, in fact, I didn't want to say it. I didn't want to sound as if I was betting for the Congress party. But the fact is, they themselves seem to be undermining the authority of the Supreme Court. Do they think that the Supreme Court and our courts are so weak that their authority will get undermined by a narrative trotted out by what they call the left-leaning lawyers who used to rule the roost at one time? This is the language used? I mean, come on. You think our courts are so weak? क्या बोल रहे हैं सर आप? Hari Salvi a few days ago yes. was himself casting aspersions on the contempt of the chief justice. On the judicial selection process. And especially on the judicial Justice Chandrachud himself. Yes. के भाई in which other country do judges appoint other judges? yes. I thought only judges could appoint other judges. Sir, engineers appoint other engineers. Journalists appoint other journalists. Doctors appoint other doctors. An engineer can't appoint a doctor. I mean, come on. One was this, and the other was he says the judicial overreach. Gee. Now he says you are moving beyond your area, you are moving beyond your arena in your turf into another turf, and picking up cases. He talked about judicial overreach, and especially talked. And so a few days after that, which is very strange. And a few days after that, he is writing a letter to protect the judicial integrity of the country. Mr. Salve does not have anything to say over the administrative overreach. The full bench, the 5-judge bench of the Supreme Court, was it a 7-judge bench? I think it was a 7-judge bench of the Supreme Court, gave a judgment which stated very clearly that whereas Delhi is a centrally administered territory, but the Delhi state government has these rights. And these are part of an elected government's portfolio and they cannot be interfered with by any authority. This authority lies with the elected government of Delhi. This is what the Supreme Court had said. Within 8 days, the center came out with an ordinance overturning the Supreme Court judgment, then goes back to Parliament and has an act passed. Mr. Salve does not think that is undermining of the Supreme Court's authority. I mean, come on. What is goose for the gander? What is sauce for the gander is sauce for the goose. It or the other way around. It works both ways. You can't have a situation ke aap ek jagah keh dein ki bhai ye theek hai aur ek jagah agar aur Hari Salve sahab ki takleef kya ho rahi hai ke sari judgment jo hai pichle 4-5 jo hai unke khilaf gayi hain to usme unko takleef ho gayi hai pehli baar Pradeep ji main dekh raha hu ke Kapil Sibal sahab and Abhishek Manu Singhvi and Prashant Bhushan are on the winning side. I haven't seen them on the winning side in the last 8 years. 8 saal se bicharon ke khilaf hi order ja rahe hain. Pehli baar hua hai ke ek do order unke paksh mein gaye hain. Ab unse wo ye ab in logon se ye bhi bardasht nahi ho raha. Mujhe aisa lagta hai yaar, Hari Salve sahab, Mahesh Jet Malani sahab, Agarwala sahab, dil bada rakhiye. Aap sabke colleague hain. Aisi kya baat hai? Waqt ka phera hai, kal chakra hai, ghumta hai, kabhi is taraf kabhi is taraf, aisi kya baat hai? And Mr. Chandrachud is a very good judge. Let's be very clear. I mean, either way, he has passed so many judgments where people have said that he's in the pocket of the BJP. Now he's passing judgments where they say, देखो यार इनके father तो Congress ही थे ना. अरे भाई. What kind of matter is this? Prime Minister Modi himself जिस प्रकार से allegations किए थे कि कृष्णा और सुदामा का example लेने कहा कि सुदामा अगर चावल भी देता हो चावल की एक छोटी सी पोटली भी दे दे कृष्ण को कोई पीआईएल फाइल करने गया और सुप्रीम कोर्ट बोलेगा ये ब्राइब है दिस इज अ ब्राइब नो दैट प्रोसीड्स ऑफ क्राइम सो इजंट दैट अंडरमाइनिंग द अथॉरिटी ऑफ द कोर्ट द प्राइम मिनिस्टर हिमसेल्फ सेइंग दैट आई मीन वी भाई साहब मुझे लगता है वी हैव टू बी वेरी फेयर
ऑन ऑल थिंग्स. लेट्स बी वेरी क्लियर, वेरी वेरी फेयर. अभी तक क्या था, दैट द बीजेपी डिड नॉट हैव टू सफर एन एडवर्स जजमेंट. नाउ दे हैवंट रिसीव्ड अ फेवरेबल जजमेंट इन अ लॉन्ग टाइम इन 2024. सो वेल लेट्स सी व्हाट हैपेंस नाउ. आगे भी एक दो और केसेस हैं जिसमें सुप्रीम कोर्ट की जो जजमेंट है विच विल हैव फार रीचिंग कॉन्सिक्वेंसेस. राइट आफ्टर अ वेरी लॉन्ग टाइम, बहुत दिनों के बाद, बड़े बिजी होंगे साहब, हमारे साथ हैं लक्ष्मण हागे साहब, उद्धव ठाकरे सेना के लक्ष्मण हागे साहब. बड़े दिनों के बाद नेशन नाउ पर लक्ष्मण हागे साहब, नमस्कार. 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 नमस्कार सर. नमस्कार. नमस्कार. बड़े दिनों के बाद आए सर, मुझे लग रहा है बहुत काम कर रहे हैं. यस यस, काम तो कर रहा हूँ. मेरा पब्लिक से कनेक्ट है, मेरा लोकसभा कंसिस्टेंसी में हर एक गांव में जा रहा हूँ, हर एक प्रवर्ग, हर एक समुदाय के पास जा रहा हूँ. और एक तरफ इस वर्ल्ड में 4-5 नंबर की इकोनॉमी बनने वाला देश, और दूसरी तरफ हमारा रूरल एरिया और हमारे जो लोग हैं वो जो काम कर रहे हैं, खेती कर रहे हैं, इनके बारे में क्या समस्याएं पैदा हो रही है, इसके बारे में मैं गांव-गांव में जा रहा हूं और लोगों की समस्याएं, मतलब हर एक जो कॉमन मैन है, कॉमन मैन के साथ मैं हूं. जी दुरुस्त बात, वंडरफुल. हाके साहब, वो कॉन्स्टिट्यूएंसी में जो माड़ा आप लड़ने वाले थे, हम लोग सब जीत चुके हैं कि आप अच्छा रिजल्ट दे वहां पर, आपको पूरे पब्लिक का सपोर्ट भी है. मगर जो सुनने में आ रहा है कि मोहिते पाटिल जी, कोई छत्रपति, तो अलग अलग लोग वहां कॉन्स्टिट्यूएंसी में प्रेशराइज कर रहे हैं कि मोहिते पाटिल जी के लोगों को दो, अलग अलग पाटिल जी के लोगों को दो. तो ये क्या चल रहा है? आई मीन, ये कॉन्स्टिट्यूएंसी उन्हीं को मिलना चाहिए जहां वो लोग काम करते हैं. आप जैसे लोग हैं जो गरीब से गरीब तबके के हर जगह जाकर लोगों के समस्याओं को सुलझाने में, अब ये छत्रपति मोहिते पाटिल जी, ये जो चल रहा है, ये शायद पॉलिटिकल ऑब्जर्वर्स को ठीक नहीं लग रहा है. आप इसको कैसे देखते हो, बिकॉज आप ग्राउंड में हो वहां पर. यस यस, ये जो महाराष्ट्र है, इस महाराष्ट्र की 48 कंसिस्टेंसी है जो महाराष्ट्र में, वो सब लोग यही लोग हैं. ये लोग हैं पवार, पाटिल, देशमुख, ये जो लोग हैं, ये इन्हीं लोगों को, ये लोग ही सिर्फ MLA बनेंगे, यही लोग ही सिर्फ MPs बनेंगे. जो कॉमन मैन है, जो OBC से आता है, जो धनगर कम्युनिटी से आता है, जो माली कम्युनिटी से आता है, जो बंजारी कम्युनिटी से आता है, इन लोगों ने सिर्फ गांव में सरपंच बनना, ये इधर तक ही इनका लीडरशिप आज तक प्रूव हो चुका है. मैं ये फुलेशाहू अंबेडकर के महाराष्ट्र में रहते हुए, एक महाराष्ट्र की एक अलग छवि है. महाराष्ट्र को पुरोगामी महाराष्ट्र बोला जाता है. महाराष्ट्र को प्रोग्रेस अदर स्टेट के कंपेरिजन में महाराष्ट्र ये प्रोग्रेस स्टेट माना जाता है. और थोड़ा इंडस्ट्रियलाइजेशन वगैरह वगैरह सब कुछ सामने रखते हुए महाराष्ट्र एक डेवलप्ड स्टेट के बारे में उभर आया है. मगर इस महाराष्ट्र में महाराष्ट्र का जो प्रतिनिधित्व है, ये लोग, ये जो बहुत दिनों से वही के वही लोग हैं, उसे घरानेशाही बोलेंगे हम जी. ये एक कॉमन, एक धनगर कम्युनिटी का बच्चा लोकसभा का टिकट मांग रहा है, ये इन लोगों को हजम नहीं हो रहे, ये लोग इमेजिन भी नहीं कर रहे. ये इनके पास क्या एक शुगर फैक्ट्री है क्या? इनके पास 10-20 करोड़ रुपए है क्या? इनके पास क्या है? ये आदमी कैसे टिकट मांग रहा है? ये यहाँ से हमारी शुरुआत होती है. ये मतलब ये है कि हमारी जो लोकशाही है, लोकशाही में जो कॉमन मैन है, जो सामाजिक दृष्टि मागास है, जो OBC है, जो VJNT है, जो SC है, जो ST है, SC ST को कानून में प्रावधान है, इसीलिए उनको प्रतिनिधित्व मिल रहा है. मगर OBC VJNT को प्रतिनिधित्व नहीं मिल रहा है. हमें सिर्फ मतदान करने का अधिकार मिला है, मगर ये व्यवस्था हमें कॉम्पीट करने का चांस नहीं दे रही है. मतलब ये लोकशाही हमारे तक पहुंची नहीं है. लेकिन सर एक चीज बताएं, हमारे लोगों के ये कॉन्स्टिट्यूएंसी आपकी क्रिएट की गई थी 2009 में, करेक्ट? करेक्ट. 2009 में दिस इज कॉन्स्टिट्यूएंसी नंबर 43. यस, फ्रॉम वॉट एवर आई नो, माड़ा कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है, माड़ा लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी. और आपके पहले मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यहाँ से शरद पवार साहब थे खुद. 2009 में शरद पवार जी थे.
शरद चंद्र जी पवार थे, 2014 में विजय सिंह मोहिते पाटिल थे, 2019 में रंजीत सिंह निम्बालकर, रंजीत सिंह नायक निम्बालकर है जी। तो अभी ये बीजेपी की सीट है, कहने का मतलब ये हुआ अभी अभी स्टैंडिंग सीट बीजेपी की, स्टैंडिंग सीट बीजेपी की है। लेकिन यहाँ पर जो खबर हमको आ रही है उसे ये प्रतीत हो रहा है कि वहां के लोग जो हैं वो बदलाव के लिए बिल्कुल तैयार है, दे आर रेडी फॉर चेंज, तैयार है। यस करेक्ट। क्या ये फीलिंग ठीक है लोगों की? ये फीलिंग ठीक है। और मगर शरद पवार साहब ने पहली जो लिस्ट डिक्लेयर की उस लिस्ट में लक्ष्मण हाके का नाम दिया और वो मीडिया पे आ चुका और पूरे महाराष्ट्र में मेरे माढ़ा लोकसभा कंसिस्टेंसी में एक माहौल था, हमारा स्वागत और हमें प्रतिसाद बहुत अच्छी तरह से मिल रहा था। उसके बीच में ये महादेव जानकर जो महायुति बीजेपी महायुति के साथ है वो शरद चंद्र जी पवार साहब के पास आए और वो बोले कि मैं महाविकास आघाड़ी के साथ आता हूँ और मैं जहाँ से माढ़ा लोकसभा कंसिस्टेंसी से 2009 में चुनाव लड़ चुका हूँ अभी मैं लड़ने के लिए तैयार हूँ। तो 8-10 दिन उन्होंने इंटरटेनमेंट किया और उन्होंने वापस देवेंद्र फडणवीस साहब के साथ जाके वो फिर वापस भाजपा महायुति में शामिल हो गए और अभी दूसरे लोग तीसरे लोग वो ट्राई कर रहे ये एनसीपी शरद चंद्र पवार गुट। मगर अगर एक बाजू को रंजीत सिंह निंबाळकर आते हैं, दूसरे बाजू को धैर्यशील मोहिते पाटिल आते हैं तो ये बड़े लोग रहे, एस्टेब्लिश लोग हो गए। इन दोनों के बीच में कॉमन मैन को ना मतदान करने में इंटरेस्ट है ना ये लोग क्या करने वाले हैं आगे जाके। ये तो मेरा आपका, तो आपकी आपका जो नामांकन है वो उद्धव ठाकरे जी की तरफ से आएगा या शरद पवार जी की तरफ से आएगा? ये क्या हो चुका, जब महाविकास आघाड़ी की यादी डिक्लेयर हो गई उस टाइम उन्होंने ऐसा डिक्लेयर किया कि लक्ष्मण हाके ये शिवसेना यूबीटी के स्टेट प्रवक्ता है, उनको हम हमारे पार्टी की तरफ से माढ़ा लोकसभा में हम उनको प्रत्याशी बना रहे हैं जी। और जी, ये एक तो अच्छा मतलब एनसीपी के सिंबल पर, तो एनसीपी का जो नया सिंबल है उस पर जी, उसके तुतारी के सिंबल पर जी। तो आगे जाके यू नो लक्ष्मण हाके साहब बहुत दुख की बात है जो हम लोग देख रहे हैं कि ये धैर्यशील पाटिल, विजय सिंह मोहिते पाटिल, नाइक निंबाळकर यही सब सत्ता आपस में बांट के ले रहे हैं। ये महाराष्ट्र के पॉलिटिकल जो सिस्टम है उसके लिए बहुत दुख की बात है कि जो दुख की बात है नंबियार साहब बोलिए। मेरा हाँ, ये मेरी माढ़ा लोकसभा कंसिस्टेंसी है, ये माढ़ा लोकसभा कंसिस्टेंसी में 40 शुगर मिल है, 40 शुगर मॉल है और महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा मिल्क प्रोडक्ट मतलब दूध उत्पादन सबसे ज्यादा हमारे जिले में होता है। ये जो शेतकरी है उसके दर के बारे में नाराज है, दूध उत्पादक शेतकरी है वो दूध के दर के बारे में नाराज है। और उसके आगे जाके मैं आपके सामने ये बात रखूंगा कि ये जो 20 लाख तक जो क्वांटम है पॉपुलेशन है मतलब वोटिंग है मेरे माढ़ा लोकसभा में उसमें 12 लाख तक ओबीसी विजयंती एसबीसी है और इतने लोगों का प्रतिनिधित्व कोई निंबाळकर आके करता है, कोई मोहिते पाटिल आके करता है तो इन लोगों को न्याय कैसा मिलेगा? करेक्ट। उनके दुख के बारे में उनके वेदना के बारे में 12 लाख ओबीसी विजयंती है जी, तो इन लोगों का प्रतिनिधित्व तो होना है कि नहीं होना है? उनके समस्या क्या है, उनकी जात नहीं है, जनगणना होनी है, उनको बजेटरी तरतूद होना है, उनको सामाजिक न्याय दिलाने के तो लिए 12 लाख वोटर है, माफ कीजिएगा कि 12 लाख रहवासी, 12 लाख वोटर बोल रहा हूँ, 20 लाख वोटर है टोटल माढ़ा लोकसभा कंसिस्टेंसी के 20 लाख वोटर है, उनमें से 12 लाख तक ओबीसी जी, सिर्फ ओबीसी है, उनमें से 6 लाख प्लस धनगर है, 3 लाख के लगभग माली है और वंजारी और लोनारी ये 1 लाख तक है और जो गांव में जो 12 बलुता है, जो नाभिक है, जो सुतार है, जो लोहार है, जो कुंभार है, गांव में जो नाभिक है, गांव में जो जोशी है, कुड़मड़े जोशी है, बेरड़ बेडर रामोशी है,
ये जो सब लोग हैं इनका अगर क्वांटम, मैं पूरी जवाबदारी के साथ आपके आपके सामने ये मैं बात रख रहा हूँ, 12 लाख तक लोग अगर ओबीसी विजय एंटी के है और ये मतदार संघ ओबीसी को बिलोंग करने वाला है, मतलब इनकी बहुत सारी लोक संख्या है, तो इसका प्रतिनिधित्व किसने करना चाहिए? ये कौन है लोग? ये निम्बालकर और मोहिते, ये कारखाने चलाने वाले, ये गड़ी में रहने वाले, ये संस्थानिक, ये सरंजामदार, ये इन लोगों को हमारे धनगर कम्युनिटी की समस्या क्या मालूम है? ये धैर्यशील मोहिते जिनको ये महाविकास आघाड़ी शरद चंद्र जी पवार टिकट देने जा रहे हैं, इनको क्या मालूम है धनगर कम्युनिटी के बारे में? इनको क्या मालूम है माली कम्युनिटी के बारे में? इनको क्या मालूम है ये जो विमुक्त जातियां हैं बहुत संख्या में, वो बेरड़ बेरड़ रामूशी हमारे माड़ा लोकसभा में है, कोली है, इनकी इनकी क्या समस्या है? इनको क्या मालूम है क्यों बनना चाहते हैं एमपी, क्यों जाना चाहते हैं देश की संसद में? इनका आंसर है क्या इनके पास? कभी आप एक प्रयास करिए, ये रंजित सिंह मोहिते पाटिल, ये धैर्यशील मोहिते पाटिल, रंजित सिंह नाइक निम्बाड़कर और लक्ष्मण हाके, इन तीन लोगों का डिबेट रखिए और इनको सवाल कीजिए, आप क्यों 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 देश की संसद में जाना चाहते हो? तो अभी क्या होने वाला है आगे साहब? मैंने जो हम लोगों का इम्प्रेशन ये था कि उद्धव ठाकरे जी ने तो तय कर लिया था कि आप ही वहां शिवसेना उद्धव ठाकरे का नेतृत्व करेंगे माड़ा कॉन्स्टिट्यूएंसी में, तो ये तो उल्टा कैसे हो गया? मैं इस नतीजे तक पहुंचा हूं कि हम ओबीसी होने के कारण, हम धनगर होने के कारण आज भी महाराष्ट्र में 48 लोकसभा कंसिस्टेंसी में ना भाजपा महायुति किसी को टिकट दे रही है, ना महाविकास आघाड़ी किसी को टिकट दे रही है। ये जो छह पक्ष है, ये जो ट्रिपल इंजन भाजपा का साथ है और महाविकास आघाड़ी में मेजरली ट्रिपल जो पक्ष है, तीन पक्ष है, ये तीनों में एक भी धनगर को टिकट नहीं दे रहे हैं। मैं बार बार ऐसे कम्युनल बातें करते आ रहा हूँ क्योंकि ये बहुत सारी गांव के गांव, तालुका से तालुका, बहुत सारे 6 लाख प्लस एक कम्युनिटी का रहना, ये थोड़ी लोक संख्या हो गई, ये थोड़ा वोटर हो गया। इन लोगों को आज तक 78 इयर्स में एक भी एमपी लोगों में से चुन के देश की संसद में गया नहीं है, तो इनकी समस्या संसद में रखेगा कौन? इनके बारे में, इनके हित में कायदा कैसा पारित होगा? क्या चल रहा है हमारे महाराष्ट्र में? ये फुले शाहू अम्बेडकर का महाराष्ट्र है? ये समता के लिए तरस रहा ये महाराष्ट्र है? ये लोग कैसे चुन के आते हैं? इन्हों की ही चर्चा कैसे होती है? इन्हें को ही टिकटें कैसे मिलती है? तो इसका मतलब यह हो गया, हमें सिर्फ वोटिंग का अधिकार मिला मगर हमारे महाराष्ट्र की व्यवस्था ने हमें पर्ची भरने तक का, मतलब इलेक्शन को खड़े रहने तक का करेज इस लोकशाही में हमें नहीं मिला है, ये हमारी वेदना है। तो कहने का मतलब ये हुआ, आखिर में आपको लक्ष्मण के साथ आपको स्वतंत्र रूप से निर्दलीय के रूप में आपको खड़ा होना पड़ेगा वहां से। यस, ये मैं करूंगा, जरूर करूंगा, और माड़ा लोकसभा में लक्ष्मण हाके, चाहे थर्ड फ्रंट, मुझे मेरा जो विचार है, मेरी जो मांग है, मैं जो लास्ट डेढ़ दो साल से मेरे कंसिस्टेंसी में घूम रहा हूँ ओबीसी के बारे में, एक रोक ठोक और फैक्ट और फैक्चुअल के ऊपर जो भूमिका ले रहा हूँ, इसके ऊपर मुझे हर दिन में 100-200 कॉल आते हैं, हम आपको वोट देंगे, हम आपको चंदा देंगे, हम आपको आपके साथ रहेंगे, ऐसे बहुत सारे कॉल आते हैं। और ये सब होते हुए भी इधर की जो पार्टियां हैं, ये पार्टियां मेरे जैसे कार्यकर्ताओं को टिकट नहीं दे रही, ये फैक्ट है। तो लक्ष्मण आके साहब, ये सोचने वाली बात है, गोपीचंद पडलकर, महादेव जनकर, आप है लक्ष्मण हाके जी, तो ये क्या, ये कम्युनिटी जो आप बोल रहे हैं, सिर्फ हम वोट कर सकते हैं मगर लीडर नहीं बन सकते, ये हालत हो गया कि कोई एमपी नहीं बन सकता, तो ये क्या पूरे महाराष्ट्र देख रहे हैं? गोपीचंद पडलकर का क्या रोल है? कभी कुछ बोलते हैं, कभी कुछ बोलते हैं, जानकर साहब भी कभी इधर कभी उधर, ये हम लोग देख रहे हैं। एक आप ही थे अटल, इस मैं यहाँ पर हूँ और यहाँ पर रहूंगा, यहाँ से काम करूंगा, वो हम एक जगह पे स्थिर आप ही खड़े थे, मगर ये क्या देख रहे हैं हम लोग, कुछ समझ में नहीं आ रहा पॉलिटिकल नहीं, नहीं। ये मेरा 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 महाराष्ट्र ऐसा है, महाराष्ट्र को देखने का तरीका जो अदर के स्टेट है, दिल्ली से चाहे कन्याकुमारी तक और बंगाल से लेके गुजरात तक, ये जो पूरा इंडिया महाराष्ट्र को
फुले शाहू अंबेडकर का पुरोगामी विचारों का महाराष्ट्र, ऐसा एक मेरे महाराष्ट्र का एक इमेज है। मगर इस महाराष्ट्र के अंदर एमपी की सब लिस्ट निकाले अभी, इसके अंदर कौन एमपी को किसको टिकट मिलता है, किसका नैरेट होता है? लोकसभा का चुनाव आने के बाद एक बार एक तरफ मोहिते पाटिल का नैरेशन आता है, दूसरी तरफ निंबाळकर का नैरेशन आता है जी। कभी भी धनगर कम्युनिटी के एकाधे कार्यकर्ता का नैरेशन नहीं आता है। अगर कोई मेरे जैसा एकाध दूसरा कार्यकर्ता अगर बोलता है मैं लड़ूंगा, मैं जीतूंगा, मेरी इतनी कम्युनिटी है, तो हमें जातीयवादी बोलते हैं लोग। ये धनगर कम्युनिटी का नेता है, ये जातिवाद करता है, ये जाति के ऊपर बोलता है, ये ओबीसी के ऊपर बोलता है, हमें बदनाम किया जाता है इस व्यवस्था की तरफ से। अरे ये फुले शाहू अंबेडकर का महाराष्ट्र नहीं है, मैं पूरे देश को बताऊंगा मेरे महाराष्ट्र में मोनोपोली है। ये जो सरंजामदार है, दरकदार है, वतनदार है, ये लोग हमें चुनाव लड़ने के लिए इजाजत नहीं देते हैं। ऐसे सिस्टम मेरे महाराष्ट्र में, मुझे खेद है ये आपको आपके सामने रखते वक्त। अरे एक आदमी तो, अरे मेरे 12-13 लोकसभा कंसिस्टेंसी में धनगर कम्युनिटी का वोट 3 लाख, 4 लाख, 4.5 लाख, 5 लाख, 6 लाख, 6.5 लाख, इतना एक एक लोकसभा कंसिस्टेंसी में एक जाति का इतना मतदान है, तो फिर भी एक आदमी को भी कौन सी भी पार्टी टिकट देने के लिए तैयार नहीं है। ये अफसोस है, ये आपके सामने मुझे बात रखते वक्त। क्या आप अगर थर्ड फ्रंट या कोई ऐसे खड़े होते, बिकॉज रिप्रेजेंटेशन चाहिए, धनगर कम्युनिटी का रिप्रेजेंटेशन चाहिए, ओबीसी समाज का रिप्रेजेंटेशन चाहिए, तो क्या आप जब खड़े होंगे तो एक क्या हम लोग सोच सकते कि पडलकर, जानकर, प्रकाश हेंडगे, वो अलग अलग लीडर्स साथ में आएंगे ये देखने के लिए कोई तो हमारा रिप्रेजेंटेशन जाए लोकसभा में हमारे बात करने के लिए? क्या ये बात आपका चालू है सबसे? यस, मैं प्रयास करूंगा। लास्ट 2019 में गोपीचंद पडलकर ने ये प्रयास सांगली लोकसभा कंस्टिट्यूएंसी में किया, उनको 3 लाख से ऊपर मतदान उधर के लोगों ने दिया। मैं भी मेरे माड़ा लोकसभा में उपद्रव, मतलब मेरा जो हुनर है, मेरी जो मांगे है, मैं जो लड़ते आ रहा हूँ बहुत दिनों से, मैं ओबीसीओं के सामने जाऊंगा, भटके विमुक्त जनजातियों के सामने जाऊंगा। अरे हमें ये करना है, हमारा प्रतिनिधि अंदर जाना है। हमारा जब आरक्षण चैलेंज हुआ उस टाइम ये प्रतिनिधि क्या कर रहे थे? हमारे हमको एक सुरक्षित वातावरण बनाने के लिए हमारे घर कोई आया था क्या? हमारे बारे में कोई बोला क्या? हमारे जातनी है जनगणना के बारे में कोई हाउस में बोलता है क्या? ये बातें मैं मेरे लोगों के सामने रखूंगा, गांव के ओबीसी विजय एंटी के सामने जाऊंगा मैं। लोग बोलते हैं इतना सारा बजट, इतने सारे रोड, समृद्धि महामार्ग, मेट्रो, आलाना फलाना, ये लोकसभा, इतना जीएसटी, इतना पैसा, इतनी सुपर पावर, और मगर हमें क्या मिला? हमें आज भी प्रतिनिधित्व नहीं मिल रहा है, ये क्या बात हो रही है इस देश में? जी दुरुस्त बात, लेकिन लक्ष्मण आगे साहब ये तो बता दें, जैसा आपने कहा, मैं मानता हूं आपने बहुत काम किया है, मैं मानता हूं आपने बहुत ज्यादा काम किया है, दिल से काम किया, ईमानदारी से काम किया है, लेकिन इलेक्शन कैसे लड़े जाते हैं हिंदुस्तान में आपको पता है सर? मालूम है ग्राउंड पर ऑर्गेनाइजेशन होनी चाहिए। कोई भी शख्स अपने घर के बाहर नहीं निकलता पैसे के बगैर, कोई कुछ नहीं करता पैसे के बगैर, आपको मालूम है। तो ये सब आप इकट्ठे कैसे करेंगे सर? साहब ये इन्हीं लोगों ने, ये जो चुनाव होते हैं, चुनाव जीतने का व्याकरण इन्होंने आत्मसात किया है, मगर इस महाराष्ट्र की जनता का अंतकरण इन्होंने समझा नहीं है। मैं आपके सामने, अगर तुम बोलते हैं ऐसा, अगर मैं सोचूंगा तो मैं खड़ा भी नहीं रह पाऊंगा, उतनी मेरी हैसियत भी है नहीं। अगर पैसों की बात करें, आओ अगर यंत्रणा की बात करें, अगर ऐसी बात अगर काशीराम ने सोची होती तो उत्तर प्रदेश में 4 बार बीएसपी का सीएम नहीं बना होता। दुरुस्त बात। अगर ऐसी बात जयप्रकाश नारायण ने कही होती, अगर ऐसी बात जॉर्ज फर्नांडिस ने, जिन्होंने सका पाटिल का पराभव किया था, अगर ऐसी बात राजू शेट्टी है, अगर ऐसी बात बहुत सारे लोग हैं हमारे सामने एग्जाम्पल है, अगर ये जनजातियों की बात कोई नहीं करेगा, हम करेंगे। इस देश में बहुत सारे लोग हैं कि जिनका आदर्श लेके हम आगे जाएंगे। लेकिन यहाँ मैं आपसे एक बात आपके सामने में रखना चाहता हूँ, छोटी सी बात है, आपको शायद बुरा लगे, हो सकता है, और हो सकता है बहुत अच्छा भी लगे। अगर जरंगे पाटिल साहब
मराठा समुदाय को कुछ देर के लिए इतना संगठित, इतना उत्तेजित, इतना उग्र और इतना प्रभावशाली बना सकते हैं, तो आप दंगर समुदाय को इतना प्रभावशाली क्यों नहीं बना सकते? ये मैं अपने आप से पूछता हूं। बिल्कुल कर सकते हैं, मुझे ऐसा लगता है। मैं फैक्ट रखूंगा आपके सामने। जरंगे पाटिल की जो कम्युनिटी है, ये पॉलिटिकल उनका पेशा जो है महाराष्ट्र में, गांव की ग्राम पंचायत से लेके एमपी तक, बीच में जो जितना भी स्थानीय स्वराज्य संस्थाएं रहती है, लोकल बॉडीज रहते हैं, अगर महाराष्ट्र की विधानसभा रहे, चाहे देश की संसद रहे, ये सब जो पेशा है, पॉलिटिकल पेशा, जिनका प्रोबेशन पॉलिटिक्स है, ये जरांगे की कम्युनिटी का है जी। हमारे जो घुमंतु नॉन घुमंतु है, ओबीसी है, इनका पेशा जो है वो सेवा देना है। धनगर रहेगा तो मेंढपाल व्यवसाय करेगा, नाभिक रहेगा तो स्वच्छता का काम करके केस कटाने का काम करेगा, परिट रहेगा तो कपड़ा धोने का काम करेगा। हर एक किसी का एक कॉल आ रहा है, मैं बोल रहा हूँ आपके साथ, मेरा आवाज आ रही है। ये हमारा जो ओबीसी लोग है, हमारे जो भटकी विमुक्त जनजातियां हैं, हमारे सब लोगों का प्रोबेशन ये है कि काम करना, शारीरिक श्रम का काम करना, खेती करना, खेती करने वालों को सहायता करना, खेती के ऊपर जाके उनके साथ काम करवाना, दूध उत्पादन करवाना, भेड़ बकरियां चराना, हमारा प्रोबेशन ये है। हमारा जो कॉन्फिडेंस है, हमारे जो लोग है, अगर लक्ष्मण आके बोलता है कि मैं इस माड़ा लोकसभा कंस्टिट्यूएंसी का मैं खासदार बनूंगा, एमपी बनूंगा, तो लोग बोलते हैं हाके साहब आपके साथ आपके पास क्या है, आप कैसे एमपी बनोगे, आपके पास कितना पैसा है, आपके पास क्या यंत्रणा है, ये मुझे मालूम है। मैं इतना भी ये नहीं हूँ कि मुझे ये सब फैक्ट्स मालूम नहीं है, मुझे मालूम है, मगर आगे आने चाहिए, प्रबोधन होना चाहिए, इन लोगों का रिप्रेजेंटेशन हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को क्या क्या अपेक्षित है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, हमारे प्रियाम्बल में हम बोलते हैं कि सामाजिक न्याय के साथ हम इन देश के सब लोगों को हम समानता के लाइन पर लाएंगे, हर किसी को इस देश का नागरिक हमें सम्मान होना चाहिए, अभिमान होना चाहिए। ये कॉन्स्टिट्यूशन की बात पूरी हो रही है हमारे देश में, और एक बार क्रांति होनी है हमारे देश में। अच्छा। तो इस देश में सब लोगों को न्याय मिलेगा। लेकिन एक चीज है, आपको मुझे ऐसा लगता है, भले ही आप ये कह रहे हो कि आज की तारीख में धनगर समुदाय जो है वो आज की तारीख में राजनीतिक तौर पर इतना ज्यादा अवेयर नहीं है, इतना ज्यादा प्रतिष्ठा नहीं बढ़ी है। बिल्कुल ठीक बात है, नहीं बढ़ी है, यस। लेकिन ये आपके लिए बहुत बड़ा अवसर है, इसका मतलब उनको आप जैसा नेता चाहिए जगाने के लिए। तो मुझे ऐसा लगता है ये तो सबसे बड़ी उपलब्धि है आपकी। मुझे तो ये लगा, मेरे लिए उपलब्धि है, मेरा गरीब होना ये मेरे लिए उपलब्धि है, मेरे पास कोई शुगर मिल न होना ये मेरे लिए उपलब्धि है, मेरे पास एजुकेशन है, मैंने स्टेट बैकवर्ड कमीशन पे मैंने काम किया है, मुझे महाराष्ट्र का अवेयरनेस है, किसकी पॉपुलेशन कितनी है, किसको बजटरी तरतूद कितने हो रही है, किसका रिप्रेजेंटेशन कितना है, नौकरियों में कितना है, न्याय व्यवस्था में कितना है, देश के संसद में किसका प्रतिनिधित्व कितना है, राज्य में किसका प्रतिनिधित्व है, पंचायत राज में किसका प्रतिनिधित्व है, जो डीसीसी बैंक है, जो प्रोजेक्ट्स है, जो स्मॉल स्केल उद्योग है, वो किसके पास जा रहे हैं, ये सत्ता में से पैसा और पैसे में से सत्ता, ये दुष्ट चक्र में हमारा जो बहुजन समाज बोलते हैं, ये बहुजन समाज इस दुष्ट चक्र में फंसा हुआ है। इस दुष्ट चक्र से इन लोगों को मैं बाहर निकालूंगा, जरूर निकालूंगा। राइट, थैंक यू सो मच सर, ऑल द वेरी बेस्ट टू यू, बेस्ट ऑफ लक। थैंक यू, बड़े दिनों के बाद आए, आप आते रहे सर, आपसे बात करके बहुत मजा आता है। yes. हमारे दर्शकों को भी, हमें भी, पता नहीं आपको मजा आता है कि नहीं, मुझे मालूम नहीं। आप लड़े, आपका जीत हम लोग सबका जीत है, गरीब है, गरीब पिछड़े, तो सबके लिए बहुत अच्छा लगेगा कि आप जीते वहां से। सर, तो वीजेएनटी कम्युनिटी जैसे ये बता रहे थे, वीजेएनटी कम्युनिटी के कई लोग ऐसे हैं जिनके पास आज तक आधार कार्ड भी नहीं है। बिल्कुल, तो नहीं है मालूम है सर, दिस इज शॉकिंग। शिक्षा में कटौती। और आज तक एटलीस्ट 14-15 ऐसी ट्राइब्स हैं जिनको आज तक रॉबर ट्राइब्स की लिस्ट में अभी तक पुलिस स्टेशन में लगाया गया है। सो आज भी हर एक डिस्ट्रिक्ट जेल में जो कच्चे कैदी रहते हैं वो है विजय एंटी के विमुक्त जनजातियों के,
कौन सी भी चोरी हो, कौन सी भी क्रिमिनल एकाधिक घटना घड़ी, सबसे तो पहले पहला उन लोगों को उठाया उठाया जाता है। मालूम है सर, मालूम। लोग सड़ते हैं, मरते हैं अंदर, क्योंकि बेल देने के लिए कोई नहीं है, केस लड़ने के लिए कोई नहीं। करेक्ट। चलिए सर, कोई नहीं है, कोई नहीं है। मटका वाला, गुटका वाला, दो नंबर वाला, पैसे वाला हमारे महाराष्ट्र के विधानसभा में जाता है चुन के। खेद है, मुझे अफसोस है इन बातों पे। बहुत सारे लोगों को, लोगों का नाम बताऊंगा जिसको मटका जुगार से अलग दूसरा कोई, उनको ना कुछ मालूम है ना कुछ, कुछ भी नहीं है। ऐसे बहुत सारे मेरे महाराष्ट्र के हाउस में बहुत सारे लोग हैं। क्या बातें हैं उनकी, क्या बोलते हैं, ना उनको आरक्षण मालूम है, ना इनको दलित मालूम है, ना इनको ट्राइबल मालूम है। ट्राइबल का डेफिनेशन ही इन लोगों को मालूम नहीं है। ये बहुत बहुत दुख की बात है आपके सामने। हम सबकी बहुत बहुत शुभकामनाएं, हम आपके साथ हैं, एंड वी विल फॉलो योर प्रोग्रेस वेरी वेरी क्लोजली। थैंक यू वेरी मच, एंड वी होप यू विन। आई होप सो टू, आई रियली एंड ट्रूली होप यू विन एट व्हाटएवर यू डू। थैंक यू सो मच लखन नागे साहब, ऑल द वेरी बेस्ट टू यू। नमस्कार। जय महाराष्ट्र। थैंक यू। जय महाराष्ट्र। जय भवानी। थैंक यू। जय भवानी, जय शिवाजी, जय मल्हार, जय भीम। जय भीम। थैंक यू। That was, I feel sad. That's, when we think about the constitution and samvidhan ke baat karte, equality ke baat karte, equal protection of rights ke baat karte, and suddenly we find jo constituencies hai, ye rich and mighty are going to decide who's going to stand from where, and they're sharing the entire western Maharashtra among themselves. That's right. Aap yahan se lade, and you are wahan se lade, and you are more than 12 lakh OBCs, yes, and BJTs, yes. And no representative from those communities. Nothing. Which is very, very sad. Right, we'll talk more about this when we come back tomorrow. In the meantime, do keep sending in your comments. आप अपने comment भेजें, आप subscribe करें channel को. The Irish Clock. जी, subscribe कीजिए channel को साहब. ये आपकी duty है. हम लोगों की duty थी हर मत को, हर विचार को आपके सामने रखने की. आपकी duty है channel को subscribe करने की. Subscribe कीजिए, आगे बढ़िए. सबका फायदा है, देश का भी फायदा है इसमें. ये भी बता दूँ. Right, that's just about it from Pradeep ji and myself. We'll take the comments tomorrow. Comments hum log kal lenge Saturday ko. Aap apne comments bhejte rahe. In the meantime, once again, like, share, subscribe. Do subscribe to the channel, please. Namaskar. Jai Hind, Jai Maharashtra. Jai Bhavani, Jai Shivaji. Vande Mataram. Vande Mataram. Jai Sri Ram. Har Har Mahadev. Har Har Mahadev.